So welcome to your lecture number one as an introduction to public administration. अब इस particular lecture के अंदर हम पहले तो ये समझना चाहेंगे कि syllabus क्या होता है, public administration में पढ़ना क्या है. आप में से कुछ बच्चे थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं, कुछ को अभी start से करना है. So we will be dealing in a manner that we are dealing from the clean slate in terms of public administration. So within public administration optional, what all things you will study, let's have a look at that. So as usual, two papers are there. Paper number one deals with the administrative thought. Okay. Now in this administrative thought or administrative theory, we are just trying to understand how the organizations are run, how they are structured, how we can understand them better, how we can make them more efficient, how we can predict what will happen in a particular organization that will help us manage and administer it better. So all these theories we'll be studying in paper one. Okay. They are also sort of like an ABC to public administration. They set up the initial vocabulary for the discipline. Fine. In paper two, the same theories are now applied to the Indian administration. So the same context. So we'll be elaborating. आप जो चीजें GS paper 2 के अंदर पढ़ते हो, Indian polity and governance के अंदर, let's say president, prime minister, council of ministers, cabinet, etc., or state level or rural development, ये सारे ही topics यहाँ पे हैं. तो ये एक तरह से mixture है history, economy और polity का, ये Indian administration वाला chapter. ठीक है. तो अब इन दोनों के अंदर अलग अलग chapters हैं, अलग अलग aspects हैं. Quickly, let's go through them. So if you visit our website, so on that website, there will be a particular link that can take you there. So you go here, Abhishek Educational Services, civilservicesonline.com. So yahan pe aap public administration pe click karenge agar optional ke upar, so you will reach here. Yahan pe ye link hai, jahan pe pura syllabus ki description de rakhi hai. So is link se you will be transported to this page, which has the entire syllabus of public administration. Now, as far as paper one is concerned, there are 12 chapters, okay? And in paper two, there are total 14 chapters. अब ये सारे ही जो हैं हमने करने हैं इस particular optional के लिए. कुछ ऐसा आजकल नहीं रह गया कि आप कुछ chapters छोड़ दीजिए और कुछ chapters कर लीजिए. ऐसा selective mode जो पहले होता था, अब नहीं है. क्योंकि अब जो questions optional के अंदर आते हैं, वो 20 number, 15 number, 10 number इस तरह से आ रहे हैं. तो इस वजह से यूपीएससी जो है वो करीब करीब सारे ही टॉपिक्स कवर कर लेता है जब उसको क्वेश्चंस डालने होते. पहले क्वेश्चंस आते थे 60 मार्कर, तो बहुत इजी होता था. हम 60% सिलेबस करके जाते थे, 40% छोड़ जाते थे. तो उसी 60% में से बेस्ड अपॉन चॉइस वी वर एबल टू हैंडल द एंटायर ऑप्शनल. बट नाउ सिंस देयर इज जस्ट वन ऑप्शनल, सो यूपीएससी हैज टेकन अप अ मेथोडोलॉजी वेयर बाय यू विल नीड टू डू एंटायर सिलेबस. तो वो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से जरूर पूछेंगे, ये एस्पेक्ट है. ठीक है. अब ये सिलेबस है कैसा, इसको समझने की कोशिश करते हैं थोड़ा सा. तो चैप्टर वन जो है, दैट इज इंट्रोडक्शन. सो व्हाट डज दिस टॉक अबाउट? सो व्हेन इट सेज मीनिंग, स्कोप एंड सिग्निफिकेंस ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो एक तरह से डेफिनेशन क्रिएट करने की कोशिश करता है. देन विल्सन्स विजन, देन एवोल्यूशन, फिर ये जो अलग अलग दे रखे हैं, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक चॉइस अप्रोच, एक्सेट्रा, ये सारे थ्योरेटिकल प्रीमाइसेस हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को समझने के लिए. स्टार्टिंग फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, जब ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरीज डेवलप होनी शुरू हुई, तो विल्सन, वुड्रो विल्सन वाज द पर्सन हु स्टार्टेड द एंटायर थिंग. आफ्टर हिम मेनी थ्योरिस्ट्स हैव कम एंड ट्राइड टू एक्सप्लेन हाउ टू व्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, हाउ द रूल ऑफ स्टेट हैज चेंज्ड. सो ऑल दिस हैज बीन अ पार्ट एंड पार्सल एंड एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस चैप्टर. Second chapter, that is administrative thought. Now this creates the essential vocabulary, because now in this chapter in detail we will be studying the evolution of public administration. Starting wale mein to kuch major perspectives hain, kuch major paradigms hain, lekin dusre chapter ke andar har starting se leke, like scientific management movement is the first theory that was put down by Frederick Winslow Taylor,
देन देर आर क्लासिकल थ्योरीज जिसमें मैक्स वेबर है ब्यूरोक्रेटिक मॉडल, देन देर इज डायनामिक एडमिनिस्ट्रेशन लाइक मैरी पार्कर फोले, ह्यूमन रिलेशन स्कूल्स, अलग अलग एस्पेक्ट्स हैं। इन सारे एस्पेक्ट्स में जो बेसिक सी बात है वो ये है कि जो शुरुआती दौर में थ्योरिस्ट्स ने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन समझाना शुरू किया तो उस टाइम पे उनका फोकस होता था सिर्फ मटेरियल और मेथड, क्या यूज करना है मटेरियल और कैसे उसका बेस्ट वर्कआउट ले पाए मेथड। तो दिस इज कॉल्ड द नॉन लिविंग पार्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन अगर देखा जाए तो। ओके, उसके बाद 1960s एक ऐसा डेकेड है जहां पे ह्यूमन एनवायरनमेंट ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होनी शुरू हुई, मार्केट बहुत इंपॉर्टेंट शुरू होना, तो ये सारी चीजें 50s और 60s में मर्ज होनी शुरू होती हैं। सो द मेन पार्ट ऑल्सो बिकम्स इंपॉर्टेंट इन द ऑर्गेनाइजेशन, दैट इज द लिविंग पार्ट। सो एज द थ्योरीज इवॉल्व, जितनी भी हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी है अल्टीमेटली ये स्टडी क्या कर रही है, ऑर्गेनाइजेशन, इसको स्टडी करने की कोशिश कर रही है। तो इसकी स्टडी करते करते वेयर इट इज ट्राइंग टू लैंड इटसेल्फ, इट इज गोइंग फ्रॉम नॉन लिविंग कॉम्पोनेंट्स नंबर वन टू लिविंग कॉम्पोनेंट्स। तो पहला ट्रांजिशन है फ्रॉम नॉन लिविंग टू लिविंग। लेकिन आज की जो कंटेम्प्रेरी थ्योरीज हैं ये थोड़ा सा उससे भी एक स्टेप आगे हैं। अब ये सिर्फ लिविंग और नॉन लिविंग तक सीमित नहीं है, अब ये इसके एनवायरमेंट की भी बात करते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन तो ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन का एनवायरमेंट कैसा है वो भी ऑर्गेनाइजेशन को इफेक्ट करेगा। लेट्स से एक इंडियन गवर्नमेंट है और एक यूएस गवर्नमेंट है, यूएस का एनवायरमेंट कुछ और है, इंडिया का एनवायरमेंट कुछ और है, तो वो एनवायरमेंट के फैक्टर्स, हमारी सोसाइटी कैसी है, इकोनॉमी कैसी है, पॉलिटी कैसी है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, लॉ कैसा है, ये सब एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं। तो ये कैसे डील करेंगे, किसी ऑर्गेनाइजेशन को कैसे अफेक्ट करेंगे, ये आज की कंटेम्प्रेरी थ्योरीज का पार्ट है। सो एनवायरमेंट बिकेम द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट। इसके अलावा पहले जो थ्योरीज आई शुरुआती दौर में इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, तो वो हर चीज जनरलाइज करने की कोशिश करते थे, प्रिंसिपल्स बनाने की कोशिश करते थे। उनको ऐसे लगता था कि जैसे फिजिक्स में लॉज होती हैं, इसी तरह से मैनेजमेंट की भी लॉज बनाई जा सकती हैं, और उन लॉज और प्रिंसिपल्स के हिसाब से अगर आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन या एडमिनिस्ट्रेशन चलाएं तो सब बहुत अच्छा होगा। लेकिन ये वाला पर्सपेक्टिव भी आज हम छोड़ चुके हैं। तो पहले होता था जनरलाइजेशन, जिसको हम नॉर्मेटिव थ्योरीज बोलते हैं, कि हर चीज का नॉर्म बनाने के चक्कर में है, ठीक है। अब वो जनरलाइजेशन की बात नहीं होती, अब कॉन्टेक्स्चुअलाइजेशन की बात होती है। लेट्स से अगर मैं रूरल डेवलपमेंट की भी बात करूं तो नॉर्थ इंडिया में शायद डिफरेंट होगी और साउथ इंडिया में डिफरेंट होगी। नॉर्थ इंडिया में पंजाब के एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर रूरल डेवलपमेंट डिफरेंट होगी और दूसरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर डिफरेंट होगी। क्यों? हर डिस्ट्रिक्ट का सोशल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सेटअप डिफरेंट है। इस वजह से हर चीज में कंटेक्चुअलाइजेशन जरूरी है, समय, स्थान और स्थिति के हिसाब से, ठीक है। सो पीपल, प्लेस एंड प्लेसमेंट, तीनों चीजें इंपॉर्टेंट है। सो नाउ वी आर नॉट गोइंग फॉर नॉर्मेटिव काइंड ऑफ अ स्टडी, नाउ वी आर गोइंग फॉर द यू नो कॉन्टेक्चुअल स्टडीज, वी ट्राइंग टू स्पेशलाइज एवरीथिंग, कि भाई सब कुछ पर्टिकुलर है और विद रिस्पेक्ट टू अ सिचुएशन ही आपको करना है। सो नाउ द सिचुएशनल एस्पेक्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, ये थोड़ी सी ट्रांजिशन है एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरीज के अंदर, और इसको भी हम पढ़ेंगे सेकेंड चैप्टर के अंदर। जो थर्ड चैप्टर है, डोंट वरी, अभी तो हमने सारे पढ़ने हैं, अभी तो आई एम जस्ट गिविंग यू एन ओवरव्यू ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह से चलता है। सो लेट मी शो यू द थर्ड चैप्टर सिलेबस। थर्ड चैप्टर इज एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर। अब अगर आप एथिक्स का अपना सिलेबस रिकॉल करें तो ये कुछ कुछ उससे मिलता है। यहाँ पे डिसीजन मेकिंग, कम्युनिकेशन, मोरल, मोटिवेशन, लीडरशिप, ये सब चीजें हम पढ़ते हैं। सो आपको ये सारी चीजें केस स्टडीज को सॉल्व करने के लिए भी चाहिए और बेसिक इंफॉर्मेशन के लेवल पे भी एथिक्स के पेपर के अंदर चाहिए। तो ये ओवरलैपिंग है
आपके जीएस के सिलेबस के साथ। फोर्थ चैप्टर है ऑर्गेनाइजेशन। सो ऑर्गेनाइजेशन को लेके अलग अलग थ्योरीज दी गई हैं, सिस्टम्स थ्योरी एंड कंटिजेंसी थ्योरी, ये दो थ्योरीज हैं वी विल स्टडी। फिर अलग अलग तरह की ऑर्गेनाइजेशंस कौन सी होती हैं, जैसे मिनिस्ट्रीज, डिपार्टमेंट, कॉरपोरेशंस, कंपनीज, बोर्ड्स, कमीशंस, एडहॉक सोसाइटीज, एडवाइजरी बॉडी, हेडक्वार्टर, फील्ड, ये सब हमने सुने हुए शब्द हैं, लेकिन इनके बारे में कुछ डेफिनेशन के एस्पेक्ट्स देखने हैं कि इनका मतलब क्या होता है। ठीक है, ओके। देन देयर इज अनदर चैप्टर व्हिच कंप्लीटली ओवरलैप्स विद योर जनरल स्टडी सिलेबस, दिस इज अकाउंटेबिलिटी एंड कंट्रोल। नाउ यहाँ पे आप जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन पढ़ते हैं, ट्रांसपेरेंसी के बारे में बात करता है, सिमिलरली आप जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, एग्जीक्यूटिव अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं। अब ये सारी चीजें यहाँ पे आएंगी, तो वील स्टडी हाउ सिविल सोसाइटी, सिटीजन चार्टर, राइट टू इंफॉर्मेशन, सोशल ऑडिट, इस तरह की जो चीजें हैं, हाउ दे आर ट्राइंग टू क्रिएट मोर अकाउंटेबिलिटी एंड कंट्रोल। ये सारे टॉपिक्स आपके जीएस पेपर टू के गवर्नेंस के अंदर आते हैं। सो वहां पे आप इनको पढ़ ही रहे, यहाँ पे हम इनकी इन डेप्थ नॉलेज एस्टैब्लिश करेंगे। ठीक है, देन कम्स एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। नाउ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का एक इंट्रोडक्टरी एस्पेक्ट आप पढ़ते हैं पॉलिटी के अंदर, जब आप आर्टिकल 14 पढ़ रहे हो, इक्वालिटी बिफोर द लॉ एंड इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ द लॉ। दैट टाइम वी से दैट दिस इज अ कॉन्सेप्ट गिवन बाय एवी डाइसी। नाउ हु इज एवी डाइसी? सो वी विल बी स्टडिंग पर्टिकुलरली अबाउट एवी डाइसी हियर। और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ बेसिकली होता क्या है, जो एडमिनिस्ट्रेशन को काम करने के लिए सक्षम बनाता है। लेट्स से इफ देयर इज अ एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल, तो वो किसी ना किसी लॉ के बेसिस पे ही बना। अगर सेबी एक्ट है तो सेबी उसके ऊपर काम कर रहा है, अगर आरबीआई एक्ट है तो आरबीआई उसके ऊपर काम कर रहा है। तो इस तरह के जो एक्ट्स और स्टैट्यूट्स आते हैं, ये इनेबल करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन को किसी भी एरिया में काम करने के लिए। सो दैट इज एसेंशियली द एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। नेक्स्ट है कंपैरेटिव पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। अब ये पर्टिकुलरली पबैड का टॉपिक है, यहाँ पे कुछ ज्यादा ऐसा नहीं है कि जीएसए ओवरलैपिंग है, लेकिन इसके अंदर हम कुछ मॉडल्स पढ़ेंगे, जैसे प्रिज्मैटिक सोसाइटी का मॉडल है फ्रेडरिक्स का। अब वो जो बातें वहां पे हम पढ़ेंगे वो एज इट इज आपके सोशल इश्यूज के ऊपर लागू होंगी जीएस पेपर वन के अंदर, तो जो यहाँ पे पढ़ा जाएगा वो आपकी समझ सोशल इश्यूज की भी बढ़ाएगा। देन कम्स डेवलपमेंटल डायनामिक्स। नाउ दिस अगेन इज फुली एस्टैब्लिश्ड विद योर जीएस सिलेबस। जहां जहां पे आपके डेवलपमेंट के टॉपिक्स हैं, जैसे इकोनॉमी एंड सोशल डेवलपमेंट आपका जीएस पेपर 3 में आता है, सिमिलरली जीएस पेपर 1 में सोशल इश्यूज और डेवलपमेंटल इश्यूज दोनों हैं, जीएस पेपर 2 में भी हैं, तो ये तीनों पेपर्स के अंदर ये टॉपिक काम आएगा। सो यहाँ पे डेवलपमेंट के अंदर जैसे वुमेन एंड डेवलपमेंट, सेल्फ हेल्प ग्रुप मूवमेंट, इम्पैक्ट ऑफ लिबरलाइजेशन ऑन एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ डेवलपिंग कंट्रीज, ये जो टॉपिक्स हैं दे आर वेरी रेलेवेंट इन योर जीएस एंड एसए राइटिंग ऑल्सो। नाउ पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन इज अ वेरी सिंपल टॉपिक अगेन। हियर वी विल बी डीलिंग विद ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, रिक्रूटमेंट, ट्रेनिंग। जैसे आप यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हो तो पहले प्रीलिम्स होता है, फिर मेंस होता है, फिर इंटरव्यू होता है, ये वाली सारी चीजें हमने यहाँ पढ़नी। फिर आपके जो ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म क्या है, अप टिल हियर इट इज पबैड, बियॉन्ड दिस दिस इज अगेन एथिक्स। सो कोड ऑफ एथिक्स और कोड एडमिनिस्ट्रेटिव एथिक्स और कोड ऑफ कंडक्ट, वो भी इस टॉपिक का पार्ट है। तो एसेंशियली इन्होंने जीएस पेपर 4 के अंदर किया क्या कि कुछ कुछ टॉपिक्स पबैड में से उठा के वहां डाल गए। ठीक है, दैट्स व्हाट यू विल कम टू नो। नाउ नेक्स्ट इज पब्लिक पॉलिसी। नाउ दिस पर्टिकुलर टॉपिक हेल्प्स अस इन अंडरस्टैंडिंग हाउ पॉलिसीज आर मेड, हाउ दे आर इम्प्लीमेंटेड, हाउ दे कैन बी मॉनिटर्ड, हाउ दे आर इवैल्यूएटेड। ओके, तो आपके यूपीएससी के जनरल स्टडीज मेन्स पेपर के अंदर, पेपर 2 इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस में, आपको बहुत सारी गवर्नमेंट पॉलिसीज जो हैं उनमें से कम 2 के ऊपर क्वेश्चन आता है। इन 2 पॉलिसीज को इवैल्यूएट कैसे किया जाए, ये भी आप सीख जाएंगे यहाँ पे साथ साथ में। एंड इन जनरल अगर आप एथिक्स का पेपर देखेंगे तो वहां पे भी कई बार आपसे सजेशन मांगी जाती है कि लेट्स से एक डैम बनाना है और इसको लेके पब्लिक पॉलिसी कैसे बनाई जाए। इस तरह का क्वेश्चन ऑलरेडी वो यूपीएससी में 2018 में पूछ चुके। सो दिस वे you will be developing the capability as to how to properly outline a policy if some suggestions are asked somewhere. Uske steps kya hote hain, kaun si aisi char cheeze hain jinka dhyan rakhna hai. Theek, phir iske baad ek basic chapter hai techniques of administrative improvement. Ab aaj ki date mein hum ye sari techniques newspapers mein, gs mein, har jagah dekhte hain,
ई गवर्नेंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, परफॉर्मेंस इवेल्यूएशन एंड रिव्यू टेक्निक, ये सब टेक्निक्स जो हैं नाउ दे आर अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ जनरल अवेयरनेस. सो बोथ वेज, इन ऑप्शनल एज वेल एज इन जीएस, यू विल बी स्टडिंग दीज टेक्निक्स. ओके, नाउ फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, अगेन कम्स इकोनॉमी. सो मॉनेटरी एंड फिस्कल पॉलिसी आप ऑलरेडी पढ़ते हो, इकोनॉमी के अंदर क्या होता है, पब्लिक बोरोइंग और पब्लिक डेट क्या होता है, बजटरी प्रोसेस क्या है, किस तरह के बजट्स होते हैं, फाइनेंशियल अकाउंटेबिलिटी, अकाउंट्स एंड ऑडिट्स, ये सारी चीजें जो हैं वो यहाँ पे पढ़ी जाएंगी. अकाउंट्स एंड ऑडिट्स देख के ये मत खुश हो जाना कि ये कॉमर्स का टॉपिक है, नहीं, हम इसको बिल्कुल अलग तरीके से पढ़ते हैं. हम तो सिर्फ अकाउंटेबिलिटी के लेवल पे अकाउंट्स पढ़ेंगे और ट्रांसपेरेंसी देखेंगे कि गवर्नमेंट जो फंड्स यूज होते हैं वो ठीक से हो रहे हैं या नहीं हो रहे, कैसे चेक किया जाए. सिमिलरली यहाँ पे कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की बात हो जाएगी. सो यहाँ पे बस इतनी सी बात है, दिस इज दी पेपर वन ओवरव्यू. नाउ लेट्स टेक दी ओवरव्यू ऑफ पेपर टू एज वेल. नाउ पेपर टू इंटायरली टॉक्स अबाउट इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. इट टॉक्स अबाउट द हिस्ट्री, द प्रेजेंट सिनेरियो एंड द डेवलपमेंटल एस्पेक्ट इन फ्यूचर. तीन तरह से पेपर टू जो है वो बटा हुआ है. ठीक, पहला चैप्टर जो है ये तीन अलग अलग एरास की बात करता है, एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न एडमिनिस्ट्रेशन के. तो एंशिएंट एरा में कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक बेसिक एस्पेक्ट है जिसको समझना है. अगर आप इसको समझेंगे तो कल को इंटरनेशनल रिलेशंस, पॉलिटी, गवर्नेंस, इन पे जो आंसर्स लिखने हैं उनकी इनडेप्थ अंडरस्टैंडिंग आपकी बनेगी. मुगल एडमिनिस्ट्रेशन एज अ टॉपिक आप ऑलरेडी हिस्ट्री में पढ़ते हो, मनसबदारी सिस्टम एंड ऑल, तो वही यहाँ पे भी है. लेगेसी ऑफ ब्रिटिश रूल इन इंडियन पॉलिटिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन, तो आपके इंडियन पॉलिटी के अंदर एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का चैप्टर रहता है जब आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं, तो जिसमें रेगुलेटिंग एक्ट 1773 से लेके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 तक की बात होती है. तो वही चीजें हैं जो हमने यहाँ पढ़नी. ठीक, देन वी हैव टू अंडरस्टैंड द फिलोसफिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क ऑफ गवर्नमेंट. अब यहाँ पे एसेंशली वी हैव टू डील विद द फंडामेंटल राइट्स, प्रीएम्बल, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी, ये वाली चीजें जो है अप टिल फंडामेंटल ड्यूटीज, वो सब यहाँ पे आते हैं. सेलियंट फीचर्स एंड वैल्यू प्रीमाइसेस, ये आपके जीएस पेपर टू के सिलेबस में भी जस्ट एज दिस लिखा हुआ, तो वही हमने पढ़ना है. देन कम्स पोलिटिकल कल्चर, ब्यूरोक्रेसी, डेमोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी डेवलपमेंट, तो ये कुछ बेसिक पबैट रिलेटेड टॉपिक्स हैं. देन कम्स पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, ये आप इकॉनमी में पढ़ते हैं जब आप इंडस्ट्रीज का चैप्टर पढ़ रहे होते हैं. तो इंडिया में पीएसयूज कैसे हैं, लिबरलाइजेशन के बाद इनका क्या हालचाल है, अकाउंटेबिलिटी और कंट्रोल कैसा है, इनमें करप्शन है तो कैसे ठीक की जाए, उनके ऑर्गेनाइजेशन सेटअप कैसे हैं, तो पीएसयूज के बारे में बेसिक्स पढ़ना है. देन कम्स अगेन वन ऑफ वेरी मच कन्फर्म्ड टॉपिक एट योर एंड, दैट इज यूनियन गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन. तो यहाँ पे वही प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, कैबिनेट एक्सेट्रा, वो सब चीजें पढ़नी है. ठीक है, देन प्लान्स एंड प्रायोरिटीज, आपकी इंडियन इकोनॉमी का प्लानिंग वाला चैप्टर. तो यहाँ पे हमारा प्लानिंग कमीशन कैसा था बैक इन द डे, अभी नीति आयोग क्या कर रहा है, अलग अलग फाइव ईयर प्लान्स में कौन से थ्रस्ट एरियाज रहे, तो ये हमारा स्टडी एरिया रहेगा. ठीक है, अभी थ्रस्ट एरिया क्या चल रहा है नीति आयोग के अंदर, सो दैट्स द लिटिल बिट ऑफ करंट एस्पेक्ट हियर. ये एक ऐसा चैप्टर है जहाँ पे थोड़े से करंट एस्पेक्ट हम नीति आयोग के लेंगे, जो भी वो अभी प्रेजेंट डॉक्यूमेंट उसका आया हुआ. फॉर एग्जाम्पल स्ट्रैटेजी फॉर न्यू इंडिया एट 75, सो दैट इज द लेटेस्ट डॉक्यूमेंट विच इज इन द प्लानिंग एस्पेक्ट बाय नीति आयोग. तो उसके ओवरव्यू हम इस चैप्टर के अंदर लेंगे. देन स्टेट गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे वही बात है, चीफ मिनिस्टर, फाइनेंस कमीशन, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एट स्टेट लेवल, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, जो आप पॉलिटी में पढ़ते हैं कुल मिला के वही चीजें यहाँ पे हैं. थोड़ा सा एडमिनिस्ट्रेटिव एंगल भी हम देखते हैं, चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटेरिएट, डायरेक्टोरेट, सिस्टम ऑफ फंक्शनिंग, तो वो यहाँ पे पढ़ा जाएगा. देन कम्स डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, तो आप जब यूपीएससी क्लियर करेंगे तो आपकी फर्स्ट पोस्टिंग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में ही होती है, एज एन एसडीएम फॉर ट्रेनिंग पर्पसेस एंड देन एन एडीसी और अ डीसी. नाउ एसेंशियली वंस यू आर अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन, आप करोगे क्या, आपके क्या क्या कार्यभार होंगे, तो वो सब हमें यहाँ पे समझने को मिलेगा. तीन रोल होते हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के, एक लॉ एंड ऑर्डर, एक रेवेन्यू और एक डेवलपमेंट. ये तीनों रोल हम पढ़ेंगे. ठीक है, देन सिविल सर्विसेज, तो जो आप कर रहे हो बेसिकली उसी के बारे में पढ़ना है. कॉन्स्टिट्यूशन में सिविल सर्विसेज को लेके क्या कहा गया, फिर गुड गवर्नेंस को लेके किस तरह के इनिशिएटिव्स हैं,
नाउ दिस इज अ पार्ट ऑफ योर गवर्नेंस. एंड इसके बाद देखिए सिविल सर्विसेज न्यूट्रलिटी, सिविल सर्विसेज एक्टिविज्म, ये सब एथिक्स के टॉपिक्स हैं. जस्ट के तस उस पेपर में भी लिखे हैं, इधर भी लिखे, ठीक है. देन कम्स फाइनेंशियल मैनेजमेंट. सो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वही है जो ऊपर आप इकोनॉमी में देख रहे थे, वैसा ही कुछ यहाँ पे भी. सो बजट, पार्लियामेंट्री कंट्रोल ओवर पब्लिक एक्सपेंडिचर, तो जिसमें हम पब्लिक अकाउंट कमिटी, एस्टिमेट्स कमिटी, रिव्यू कमिटीज, कैबिनेट कमिटी ऑन इकोनॉमिक अफेयर्स, ये सब देखेंगे क्या होती है. देन रोल ऑफ फाइनेंस मिनिस्ट्री इन मॉनिटरी एंड फिस्कल पॉलिसीज, अकाउंटिंग टेक्निक्स एंड CAG. तो ये सब चीज़ें यहाँ पे पढ़ने वाली हैं. तो एसेंशियली इकोनॉमी का एस्पेक्ट है. देन administrative reforms since independence. Now in this chapter we will be concerning about all the committees and commissions which have been formed for creation of administrative reforms, especially with respect to the second ARC. So second ARC ke kuch report inputs hain jo aapke sare GS paper, SA paper aur har jagah kaam bhi aate hain, to ye yahan pe bhi kaam aayenge. To ye yahan pe ek particular chapter hai jo isi se deal kar raha hai. Then comes your 73rd and 74th constitutional amendment act. तो रूरल डेवलपमेंट और अर्बन लोकल गवर्नेंस के ये दो चैप्टर्स हैं, जिसमें आप लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जैसे कि पॉलिटी में पढ़ते हो वैसे ही यहाँ पे पढ़ना है. नथिंग मच डिफरेंट, ओके. थोड़ा बहुत हम उसके ऊपर एनालिटिकल एंगल देखेंगे कि क्या एक्स्ट्रा है. देन लॉ एंड ऑर्डर एडमिनिस्ट्रेशन इज ऑल अबाउट पुलिस. हियर वी विल बी डीलिंग विद पुलिस रिफॉर्म्स इन इंडिया. तो GS में भी हम पुलिस रिफॉर्म्स पढ़ते हैं गवर्नेंस के एंगल के अंदर, सिक्योरिटी के एंगल के अंदर, इंटरनल सिक्योरिटी में. तो वही टॉपिक है. अब यहाँ पे इंसर्जेंसी, टेररिज्म, पैरामिलिट्री फोर्सेस, रोल ऑफ होम मिनिस्ट्री, ये सब भी पढ़ना है जो इंटरनल सिक्योरिटी के अंदर आप पढ़ते हो. देन कम सिग्निफिकेंट इश्यूज इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. अब इसमें कुछ इश्यूज तो ऑलरेडी दे रखे हैं और कुछ करंट एस्पेक्ट से हम उठाएंगे जो ऑनगोइंग चल रहे होंगे. सो देर इज वैल्यूज इन पब्लिक सर्विस, ये एथिक्स का टॉपिक है. देन रेगुलेटरी कमीशंस, NHRC, प्रॉब्लम्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन इन कोएलिशन गवर्नमेंट्स. अब तो खैर कोएलिशन ज्यादा रही नहीं, लेकिन स्टेट लेवल पे तो अभी भी है. देन सिटीजन एडमिनिस्ट्रेशन इंटरफेस, करप्शन एंड डिजास्टर मैनेजमेंट. तो कुल मिला के जो आपका जनरल स्टडीज का पेपर है उसके साथ आपका ये UPSC का ऑप्शनल 70% अलाइनमेंट में है. अगर आप इसको और अच्छे से चेक करना चाहते हो तो एक बार GS का पेपर सामने रख लेना, सिलेबस, और इसको रख लेना और मार्क आउट करने की कोशिश करना. हालांकि मैंने वेबसाइट में भी दे रखा है कि कौन कौन से एरिया से हमारी डायरेक्ट ओवरलैपिंग, ठीक है. सो बी हैप्पी एंड विद चीयर्स कि यू आर स्टार्टिंग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शन. ओके, नाउ हाउ टू स्टडी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शन, व्हाट डू यू नीड फॉर दिस. क्या आपको कुछ बहुत सारी किताबें यहाँ पे रेफर करनी है, क्या करना है? तो ऐसा कुछ खास नहीं है. UPSC में जो क्वेश्चन आपको आएंगे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल के अंदर, तो वो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगे और हर बंदा उसको लिख सकता है अगर उसने GS की तैयारी भी कर रखी है. तो सिर्फ कुछ चैप्टर्स हैं, इनफैक्ट एग्जैक्टली 7 चैप्टर हैं जिनमें हमारी वोकैबुलरी डेवलप हो रही है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर. हम कुछ पर्टिकुलर थ्योरिस्ट्स और पर्टिकुलर थ्योरीज की बात करते हैं और उनका नाम लेने से ये थोड़ा सा ऐसे लगता है कि हाँ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वाले बंदे ने लिखा है. तो जनरल से थोड़ा सा स्पेशलाइजेशन के अंदर हमने आने की कोशिश करनी है, हमारा इंटेंट ये रहता है. तो जो आप इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिटी एंड गवर्नेंस में पढ़ रहे हो, पढ़ना वही है, बस फर्क कहाँ आएगा, हमारी वोकैबुलरी थोड़ी मैच्योर होगी और कुछ थ्योरिस्ट हैं जिनके हम नाम लेंगे. ये नाम लेना थोड़ा सा जरूरी है, आर्ट्स के पेपर जो है वो इसी तरह से बिल्ड होते हैं, ठीक है. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट विद पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. तो आपने अब डेली बेसिस पे आपकी क्लासेस चलेंगी कैसे, लेट मी टेल यू दैट ऑल्सो. हमारी क्लासेस के अंदर लाइव लेक्चर तो होना है 10:30 से 12:30 रोज. इसी लाइव लेक्चर की आपको एक रिकॉर्डिंग भी हर रोज शाम को उसका लिंक आपके ग्रुप में आ जाया करेगा. सो उस रिकॉर्डिंग के थ्रू अगर आप कोई लेक्चर मिस कर जाते हो तो वो आप देख पाओगे, दैट इज वन, ठीक है. सेकेंड, जो आपके नोट्स हैं वो आपको PDF फॉर्म में मिलेंगे, तो यू कैन जस्ट रीड देम इन डिजिटल फैशन एज दे आर, वेस्टलेस पेपर, और टेक अ प्रिंट आउट एज यू विश. सो ये सारे के सारे नोट्स आपको WhatsApp ग्रुप के अंदर ही आज फॉरवर्ड हो जाएंगे, ठीक है. देन लिखना है क्लास में या नहीं लिखना है, ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है. देखो जब तक आप थोड़ा बहुत नहीं लिखोगे,
लिटिल बिट ऑफ राइटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. और जो मेरी टेंडेंसी ये होगी कि जो आपके क्लास नोट्स हैं बस वही आपके फाइनल नोट्स बन रहे हैं, और ये जो पीडीएफ के अंदर आपको मिलेगा वो आपके एक्स्ट्रा रीडिंग टेक्सचुअल कंसर्न के लिए हो. सो ये हमारी एक टेंडेंसी रहनी चाहिए. क्यों? क्योंकि इसके बिना हमारी एक मेंटल एप्टीट्यूड नहीं सेट होता किसी भी डिसिप्लिन के लिए जो हम नया शुरू करते हैं. ठीक है, तो इसलिए थोड़ा बहुत लिखना क्लास के अंदर जरूरी है. दैट शुड बी वन ऑफ द बेसिक स्ट्रक्चर्स विच यू विल कैरी इन द एग्जाम ऑल्सो फॉर योर आंसर राइटिंग पर्पसेस. ठीक है, सो हाउ विल वी डू दिस? सो वी विल डू दिस थ्रू डिक्टेशन अ लिटिल बिट इन एवरी क्लास, सो एंड एक्सप्लेनेशन. सो वट एवर आई एम एक्सप्लेनिंग दैट विल बी देयर इन द पीडीएफ which I am providing, and whatever I'm dictating, that is the basic structure based upon which आप कभी भी कुछ भी recollect करोगे तो बड़ी आसानी से हो जाएगा. तो दो काम करने हैं. ठीक है, so whenever you are attending the class, be ready with your pen and paper, and that will help you in carrying forward the aspect. Okay, अब इसके अलावा क्या होगा? अब आपने क्लास नोट्स बना लिए, लेक्चर्स देख लिए, तो इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि मेंस में आपका एक परम धर्म भी है वो है आंसर राइटिंग. अब आंसर राइटिंग करने का तरीका क्या है? लेट मी टेल यू वेरी फ्रेंकली व्हाट यू हैव टू डू. सो हमारे पास जो प्रीवियस ईयर यूपीएससी के क्वेश्चन पेपर हैं, आप अगर उनका एनालिसिस करोगे, जो मैंने एनालिसिस किया पिछले 10 साल में, तो उससे क्या निकल के आता है कि देर आर सम फोर क्वेश्चंस ऑन ईच टॉपिक. लेट्स से आप फ्रेडरिक विंसलो टेलर पढ़ रहे हो, वन ऑफ दी थ्योरिस्ट, तो उसके ऊपर लेट से 3 तरह के क्वेश्चन बनते हैं. अब जब मैं पढ़ाऊंगा, ये जो मेरी डिक्टेशन वाला पार्ट होगा ये इन कोर क्वेश्चंस से डील करेगा कि इस पे ये 3 बेसिक चीजें बनती हैं. अब इस पे जब आप लिखोगे तो क्या होगा? ठीक है, लेट से उसके साइंटिफिक मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं, या उसमें एक ह्यूमनिस्टिक एस्पेक्ट है या नहीं, या उसका प्लेस या सिग्निफिकेंस क्या है आज के एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट के अंदर. तो ये हमारे डिक्टेशन के अंदर ही आपके क्लास नोट्स के अंदर आ जाएगा. सो इट इज कंसोलिडेटेड. दिस इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू कि जितने कोर क्वेश्चंस हैं किसी भी थ्योरिस्ट के ऊपर, किसी भी टॉपिक के ऊपर, वो वहीं के वहीं एड्रेस हो जाएं. और ये कोर क्वेश्चंस मैं आपको लिखवा भी दूंगा आपके नोट्स के अंदर. इन्हीं कोर क्वेश्चन से मैनिपुलेट करके यूपीएससी थोड़ा बहुत चेंज करके आपको ऑप्शनल के अंदर देगा. जो फाइनल एग्जाम है उसमें भी यही होना है. ठीक है, so you should have a book that is unsolved papers on public administration reference के basis पे. तो इसमें सारे पुराने सालों के unsolved papers होते हैं. ये न्यू विशाल पब्लिकेशन की आती है, छोटी सी किताब होती है, पतली सी. सॉल्व वाली नहीं लेने का फायदा, अनसॉल्व लेके फायदा है आपको. और इसमें सेक्शन वाइज दिए होते हैं कि ये इस चैप्टर के इस टॉपिक में से ये वाले क्वेश्चन हैं. सो दैट्स वाई वी नीड दिस वन. ओके, so this is again for your reference. What I will be pursuing is कि हर टॉपिक के अंदर जितने कोर क्वेश्चन इस बुक में हैं, जितने यूपीएससी ने आज तक पूछे पिछले 10-12 साल में, वो सारे आपके पास नोट्स के अंदर ही इस्टेब्लिश हों. ऐसे करीब 150 क्वेश्चन हैं जो सारे ऑप्शनल के अंदर बनते हैं, जिनमें से करीब 75 क्वेश्चन एक पेपर के अंदर बनते हैं. ठीक है, सो 75 into 2 papers. सो दिस इज हाउ we have set up the public administration option. Because लिखना भी ultimately वहां पे आपको answers ही हैं, तो क्यों ना हम इसको इसी तरह से पढ़ें, question answer, question answer, question answer. That's the best way of learning also. ठीक है, ये सीधा सीधा एक चीज पे, एक बंदे ने 3 चीजें कही हैं, उसकी 3 relevant चीजें हैं, तो उन 3 relevant चीजों पे क्या question बनता है और उसका basic है क्या, ये समझ आना चाहिए. लेकिन इससे पहले थोड़ा सा एक context building जरूरी होता है, तो वो कॉन्टेक्स्ट बिल्डिंग भी हम साथ साथ करेंगे. लेट्स से अब ऑर्गेनाइजेशन क्या है पहले ये तो पता हो, फिर ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी पढ़ने का फायदा है. तो दिस इज द कॉन्टेक्स्ट बिल्डिंग दैट वी विल बी डूइंग इन ईच लेक्चर बिफोर एवरी टॉपिक एज पर द रिक्वायरमेंट. उसी कॉन्टेक्स्ट बिल्डिंग के अंदर आपकी वोकैबुलरी स्ट्रांग होगी, जो आप मेन्स आंसर राइटिंग के लिए हर जगह यूज कर पाएंगे. पबैट के अंदर पड़ी हुई वोकैबुलरी हर जगह यूजफुल है, ये आपको धीरे धीरे जैसे जैसे आप करते रहेंगे आपको पता चलता रहेगा. ठीक है, सो दीज आर सम ऑफ द डायरेक्शंस. बुक्स के लेवल पे आपको और कोई रेफरेंस बुक नहीं चाहिए,
जो मैं क्लास नोट्स दे दूंगा और जो मैं पढ़ा दूंगा बस वो सफिशेंट है, दैट्स मोर देन सफिशेंट, वही पेपर में चाहिए। बहुत ज़्यादा आप बुक्स में उलझोगे तो वो आपको फायदा कम देगा और ट्रबल ज़्यादा करेगा, क्योंकि एग्जैक्टली फिर आपके पास मटेरियल बढ़ता चला जाएगा ऑप्शन के लिए। और हमारी टेंडेंसी ये होनी चाहिए कि हमने 3-4 महीने के अंदर अंदर ऑप्शन खत्म कर लेना है, हमारे आंसर राइटिंग वाला पार्ट सेट हो जाए और उसको हम एज इट इज रिप्रोड्यूस कर पाए पेपर के अंदर। ठीक है, चलिए। सो नाउ विद दिस वी कैन स्टार्ट द लेक्चर। ओके, सो अपने पेन एंड पेपर रेडी कर लीजिए एंड लेट्स स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज द एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट। नाउ दिस इज द इंट्रोडक्टरी लेक्चर टू योर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, सो गिव अ हेडिंग इंट्रोडक्शन टू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। Is the whiteboard visible to everybody? Raman? Of course, sir. Yes, okay. Chale. So now when we think of public administration, very simple logic that comes about from the word itself. So ek hai public, so this is a representative of government. Or what you would want to call as state, fine. And when we say administration, तो ये दो वर्ड से बना है, one is ad and second word is ministrare. The word ad means to and the word ministrare means serve. So very simply it means to serve. ठीक है, सो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में गवर्नमेंट के लिए एक तरह से एक वर्कआउट निश्चित किया गया है, दैट इज टू सर्व। तो एक तरह के वेलफेयर एस्पेक्ट की बात यहाँ पे होती है। ठीक है, अब जितनी भी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर थ्योरीज हैं, एसेंशली दे आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इन द वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट, हाउ इट विल सर्व बेटर। सो हाउ टू सर्व बेटर, this is the core question that we are trying to deal in this discipline. Now how to serve better mein aaj agar hum dhyan se dekhen to pehle hamare paas serve karne wali organization ek hi hoti thi, that is government. Lekin with time ab government ki bajaye next jo aspect hai that is market, wo bhi utna hi important hai hame goods and services provide karne ke liye. Market ke ilawa ek teesra actor bhi hai, civil society, भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जैसे कि कोई एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, या कोई सेल्फ हेल्प ग्रुप है, या कोई सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है, या कोई इंटरेस्ट ग्रुप है। तो ये सब अलग अलग तरह से लोगों को सर्व करने की कोशिश करते हैं। नाउ हाउ टू सर्व बेटर में इस वजह से सिर्फ पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन ही नहीं, मार्केट ऑर्गेनाइजेशंस या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस का स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन, फंक्शनिंग सब समझने की जरूरत है। जितना हम इनको बेटर तरीके से समझेंगे उतना ही ये जो सर्विस मोटिव है ये बेटर होता चला जाएगा। इसको समझने के लिए ही हमारे पास इन जनरल थ्योरीज हम डेवलप करने की कोशिश करते हैं। अब जब हम इन दोनों का कॉमन पैरलेंस देखें, दैट इज एन ऑर्गेनाइजेशन, तो चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो, दोनों में एक ऑर्गेनाइजेशन जरूर होता है। लेट्स से व्हेन वी से इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, सो इट इज नथिंग बट एन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सिविल सर्वेंट्स हु आर हैविंग सर्टेन पावर्स एंड सर्टेन फंक्शंस। सो बेस्ड अपॉन दोज पावर्स एंड फंक्शंस दे आर ट्राइंग टू सर्व। सिमिलरली इन प्राइवेट सेक्टर ऑल्सो, इफ यू लुक एट रिलायंस, इट्स एन ऑर्गेनाइजेशन, सो इट हैज सर्टेन पावर, लेट्स से मनी, पीपल, टेक्नोलॉजी, and based upon this money, people, technology, machinery, etc., it is trying to serve the people. So there are various organizations like this. But then what is the difference between an organization, a group, and a crowd? agar is tarah se isko dekha jaye to aur zyada samajh aayega. aap mele mein ja rahe ho aur dekhte ho bahut sare log ghoom rahe hain, unka aapas mein koi lena dena nahi, that's a crowd. जब किसी का आपस में कुछ लेना देना हो, एक कॉमन पर्पस आ जाए, देन वी कॉल इट अ ग्रुप।
जब इस कॉमन पर्पस को ऑर्गेनाइज करके कुछ एक चीज अचीव करने की कोशिश की जाए और उसके लिए काम किया जाए, देन इट बिकम्स एन ऑर्गेनाइजेशन. सो दैट्स हाउ द एंटायर एवोल्यूशन हैज बीन देयर इन ह्यूमैनिटी ऑल्सो. अर्लियर व्हेन वी वर केव मैन, सो वी वर जस्ट फंक्शनिंग लाइक अ क्राउड. देन दीज केव मैन गॉट टूगेदर एंड फॉर्म्ड अ ग्रुप बिकॉज देयर इंटरेस्ट अलाइंड. इनके थ्रेट्स एक जैसे थे, इनके इंटरेस्ट एक जैसे थे, तो इस वजह से ये इकट्ठे हुए, ग्रुप फॉर्म किया. अब इसी ग्रुप के अंदर कुछ एक लोग होंगे जो सोल्जर्स बन जाएंगे, कुछ होंगे जो एग्रीकल्चरलिस्ट बन जाएंगे, कुछ होंगे जो इंडस्ट्रियलिस्ट बन जाएंगे. नाउ दे हैव ऑर्गेनाइज्ड देमसेल्व्स फॉर वेरियस टास्क सो एज टू अचीव अ कॉमन गोल दैट मे बी अबंडेंस, पीस, हार्मनी. ठीक है, सो दैट्स हाउ वी आर गेटिंग मोर एंड मोर अलाइन टूवर्ड्स अ पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव. ओके, अब इस एस्पेक्ट के अंदर बहुत सारे चेंजेस आए जैसे जैसे एवोल्यूशन होता गया. स्टार्टिंग से लेके वो एवोल्यूशन कैसा रहा, वो एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट को भी इन्फ्लुएंस करता है, थ्योरीज को भी इन्फ्लुएंस करता है, और प्रेजेंटली कैसा स्ट्रक्चर है इन ऑर्गेनाइजेशन का उसको भी इन्फ्लुएंस करता है. ये जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सिलेबस आपने अभी देखा, इसको पढ़ने का तरीका है, यू स्टार्ट विद एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट. दिस इज एक्चुअली द फर्स्ट टॉपिक फॉर यू टू स्टार्ट. इट इज नॉट द फर्स्ट चैप्टर, यू एक्चुअली स्टार्ट विद द सेकंड चैप्टर जहां पे सारी वोकैबुलरी है. यहां से आप एबीसी जीरो से लेके सब चीजें समझ पाएंगे, फिर आप आगे अप्लाई कर पाएंगे. आमतौर पे लोग गलती क्या करते हैं, पहले चैप्टर से पढ़ना शुरू कर देते हैं अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या कुछ कहीं पे पढ़ रहे हैं तो. इट हैज टू बी स्टार्टेड फ्रॉम चैप्टर टू एक्चुअली, दैट इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ दिस डिसिप्लिन. ओके, नॉट द चैप्टर वन. सो अब इसको कैसे करना है, लेट्स ट्राई एंड वर्क इट आउट. लिखिए, मेक नोट्स, रेडी पेन एंड पेपर. ओके चलिए, लेट्स बिगिन. So, first जो क्वेश्चन हम डील कर रहे हैं इसके अंदर, दैट इज द एवोल्यूशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट. एवोल्यूशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट, ठीक है, कहां से शुरू हुआ, क्यों एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट या थ्योरी बनाया जाए. So, as the human society progressed, it wanted to organize itself. It wanted to organize itself into particular groups carrying out particular tasks, that would help them achieve certain goals, The early man living in the state of nature, was always insecure and therefore safety was the primary concern. In this state of nature, might is right.
was the ruling principle in this state of nature. Might is right was the ruling principle. तो जिसकी लाठी उसकी भैंस. Okay. However, as the man evolved tribal societies came into being with a clan leader who would organize the security and safety of his people. तो ये स्टार्टिंग है हमारी एवोल्यूशनरी एस्पेक्ट की, हमारे ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर्स की. दीज ट्राइबल सोसाइटीज एक्सपैंडेड इंटू मोनार्कीज. एज एरिया अंडर देयर कंट्रोल इंक्रीज्ड. Along with discovery of metals, settled agriculture, trade, and craft. So monarchies prospered. Now, ये ठीक है, यहां तक हमारी evolution बड़ी अच्छी चली. और अगर आप medieval India भी देखेंगे तो हमें monarchies नजर आती हैं. Right before the Second World War, monarchies strong है, अगर British Empire भी देखा जाए तो. So, लेकिन the reign of monarchies, R-E-I-G-N, reign of monarchies, continued till the World War II. Through colonialism and imperialism. तो हमने हिस्ट्री के अंदर पढ़ा है कॉलोनियलिज्म एंड इंपीरियलिज्म. After the formation of UN and establishment of newly independent countries, there is more and more demand for democracy. In some nations like the US, France, USSR, various revolutions led to formation of democracies. Even before the First World War.
इवन बिफोर द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. हाउएवर post 1950s have seen emergence of many young democracies, okay. So, अब हमारी जो ये डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है ये चलती कैसे? सो देखिए, दीज डेमोक्रेसीज आइदर ऑपरेट थ्रू ए प्रेजिडेंशियल सिस्टम और ए पार्लियामेंट्री सिस्टम तो ये इनका ऑर्गेनाइजेशनल सिस्टम है. अब ये क्या होता है प्रेसिडेंशियल पार्लियामेंट्री, विल डील विद दैट लेटर, इट्स नॉट द टॉपिक दैट वी हैव टू डू राइट नाउ. सो लिखिए, दीज सिस्टम्स इनेबल द गवर्नमेंट ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल. नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखिए, डेमोक्रेसी एज इटसेल्फ is to be seen in two ways. Democracy by itself is to be seen in two ways. One is procedural and the other is substantive. Procedural and substantive. Procedural democracy kya hoti? Jaise elections ho rahe hain. इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इलेक्शन कंडक्ट करवा रहा है. जब वोटिंग हो जाए, यूनिवर्सल डेंटल फ्रेंचाइजी भी है, लेट्स से हर कोई वोट डाल सकता है. वोटिंग होने के बाद उनकी बड़ी अच्छी काउंटिंग भी हो जाती है और सरकार पावर ट्रांसफर हो रहा है फ्रॉम वन टू द अदर, पीसफुल ट्रांसफर ऑफ पावर हो रहा है. ऑल दीज आर द एलिमेंट्स ऑफ योर प्रोसीडरल डेमोक्रेसी की एज पर प्रोसेस बहुत अच्छा है. सब्सटेंटिव डेमोक्रेसी के अंदर आता है सोशल जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रटर्निटी, इंक्लूसिवनेस, ये सारे एस्पेक्ट हैं सब्सटेंटिव डेमोक्रेसी के. तो बहुत बार डेमोक्रेसीज प्रोसीडरली तो बहुत अच्छी होती हैं लेकिन सब्सटेंटिव तौर पे वो उतना डिलीवर नहीं कर पाते. ठीक, तो ये सब्सटेंटिव एस्पेक्ट की लैग जो है, यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस को अपने आप को इम्प्रूव करने की जरूरत है. प्रोसीडरल एस्पेक्ट पे तो हम बहुत इम्प्रूव कर गए ऑलरेडी, वी हैव एवरीथिंग फूल प्रूफ. ठीक है, तो देखिए, the procedural aspect includes free and fair conduct of elections, universal adult franchising, basically right to vote. Then peaceful transfer of power, okay, and formation of representative governments, ki logon ki awaaz ko carry kare, formation of representative governments. अब ये सब प्रोसीडरल एस्पेक्ट्स हैं जो कि एक डेमोक्रेसी के अंदर जरूरी है. लेकिन
सिर्फ ये अपने आप में सफिशिएंट नहीं है टू क्रिएट इट अ ट्रू डेमोक्रेसी. टू क्रिएट अ ट्रू डेमोक्रेसी यू नीड द सब्सटेंटिव एस्पेक्ट्स जस्ट एज इंपॉर्टेंटली. सो लिखिए, ए ट्रू डेमोक्रेसी हाउएवर, ए ट्रू डेमोक्रेसी हाउएवर इज द वन, ए ट्रू डेमोक्रेसी हाउएवर इज द वन which has an environment of freedom, equality, justice, and liberty. Freedom, equality, justice, and liberty. For each and every individual. So inclusiveness का aspect यहाँ से आता है. For each and every individual. To achieve this environment. To achieve this environment. We require political will. पहले तो जो representatives चुन के भेजे हैं उनमें एक चाह होनी चाहिए कि हमने ऐसा कुछ करना है. Then administrative efficiency and efficacy. जिसके थ्रू काम करना है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सक्षम होनी चाहिए ये करने के लिए, एफिकेसी होनी चाहिए उसमें, और ठीक तरीके से करे, कॉस्ट बेनिफिट कम हो. देन नेक्स्ट इसमें एस्पेक्ट है सोशल डेवलपमेंट. जब तक लोग एक दूसरे को ऊपर नहीं उठाते तब तक भी काम नहीं होता ट्रू डेमोक्रेसी के अंदर. सोशल डेवलपमेंट and mobility. Social mobility means कोई lower caste या lower level पे survive कर रहा है society के अंदर तो उसको ऊपर उठाना हमारा फर्ज है. Then economic growth and development. क्योंकि बिना पैसों के भी it's a fact कुछ नहीं होता. So all these are the essential requirements which are required to create a true democracy where there is an environment of freedom, equality, justice and liberty. Now for this democracy, for this kind of democracy to be established, we need to reform these areas exactly: the political aspect, the administrative aspect, the social aspect and the economic aspect. अब इनको अगर किसी भी चीज को रिफॉर्म करना है यू नीड टू स्टडी इट फर्स्ट कैसी है, फिर उसके लिए कुछ सजेशंस देनी पड़ेंगी बेस्ड अपॉन योर स्टडी. लिखिए, दीज आर द एरियाज ऑफ रिफॉर्म इन टुडेज स्टेट which are to be studied in public administration, and the changes therein to be suggested, तो जो ये वाले areas हैं इनमें ही सारा काम हो रहा है. यहाँ पे एक side quote लिख लीजिए. मैं throughout ऑप्शनल कुछ कुछ कोट्स आपको लिखवाता रहूंगा जो एसे और मेंस आंसर राइटिंग में और यहां पे भी काम आएगी. ठीक है, सो एक साइड कोट बना लीजिए. यू कैन मेक अ बॉक्स इन योर नोट्स और हाउएवर यू वांट टू डू इट. सो देखिए, डेमोक्रेसी मींस पीपल्स गवर्नमेंट बट नॉट a
स्पेक्टेटर स्पोर्ट, नॉट ए स्पेक्टेटर स्पोर्ट. इफ योर नेशन इज इंपॉर्टेंट फॉर यू, इफ योर नेशन इज इंपॉर्टेंट फॉर यू एंड you have handed it to goons, then it is you who needs to be punished. डेमोक्रेसी लोकराज है, लेकिन ये नहीं है कि आप इस लोकराज का तमाशा देखो. किसी गुंडे को आपने पॉलिटिशियन बना दिया और बाद में आपको लगे कि हाँ ठीक है मेरा राज तो गुंडा राज हो गया, ये कैसे हो गया, फिर आप उस पर टिप्पणी करते फिरो. ऐसा नहीं है, उसमें पनिशमेंट भी फिर आप ही को मिलेगी, मिलनी चाहिए. सो अगर रूल ऑफ पीपल है, सो पीपल शुड कैरी आउट देयर रूल रिस्पॉन्सिबली. दिस इज वॉट वी मीन बाय दिस कोट. ओके, then there is another quote here that will help, that is on governance. So likhe, governance includes the capacity of the government to design, formulate and implement policies which are development oriented and committed to improvement of quality of life of people. ठीक, तो ये दूसरा एस्पेक्ट है. बस अब इसके आगे, now we can start delving into administration, how this administration is now trying to create the organizational skills for itself and so on. So let's bring it that forward. Ab jab hamara pehla topic aata hai administrative thought ke andar, jo aapka chapter hai, that is scientific management movement. So administrative thought, first topic is scientific management मूवमेंट. अब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एज अ डिसिप्लिन जो है ना, ये यूएस में इवॉल्व किया है. सबसे पहले वुड्रो विल्सन जो है वो पहले एक एजुकेटर थे और बाद में यूएस प्रेसिडेंट भी बने, तो उनके ऐसे से इवॉल्व किया. लेकिन जो बाकी के भी मेजॉरिटी ऑफ थ्योरिस्ट इसमें आए उसके बाद, वो भी यूएस से आए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में. इनफैक्ट नेहरू ने भी इंडिपेंडेंस के बाद, पॉल एपल भी एक पर बैठ के थ्योरिस्ट थे, उनको बुलाया और उनसे सजेशन मांगी कि भाई बताइए कि किस तरह से इंडिया की एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर सुधार किया जाए. तो उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर एक इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन दिल्ली में है, वो बनाया गया, इंद्रप्रस्थ के अंदर है. तो और कंटिन्यूस टास्क ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट के ऊपर सेट किए गए. तो ये इसी तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट की जो स्टार्टिंग है, दैट स्टार्ट्स विद साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट. हम जब बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव थॉट की स्टार्टिंग है, तो उसका मतलब क्या होता है कि शुरुआती दौर में जो थ्योरिस्ट आए, जिन्होंने बोला कि अपने काम को आप इस तरह से बेहतर कर सकते हैं, तो वो कहां से आने शुरू होते हैं. सो दैट इज साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट एंड द पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस इज फ्रेडरिक विंस्लो टेलर. सो इज द फर्स्ट थ्योरिस्ट दैट यू डील विद. आमतौर पर ना लोग बहुत डरते हैं
यार ये थ्योरिस्ट पढ़ने पड़ते हैं ऑप्शनल के अंदर, ऐसा कुछ नहीं है। टोटल 10 थ्योरिस्ट हैं हमारे पास पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शन में, और इन 10 थ्योरिस्ट से जो हमें मिलता है वो वोकैबुलरी है, वो ABC है, उसके बेसिस पे उन्हीं को यूज करके आगे सारा कुछ चलता रहता है। सो दे आर द मोस्ट क्रिटिकल पार्ट, येस, फॉर द इंटायर ऑप्शन, बट एट द सेम टाइम दे आर द इजिएस्ट पार्ट, बिकॉज वट वी आर डूइंग इज किसी ने क्या कहा, उसकी क्या समझ थी, इतना ही कर रहे हैं। तो जो आप हिस्ट्री में पढ़ते आ रहे थे वही काम यहाँ पे भी है कुल मिला के। हियर वी आर जस्ट ट्रेसिंग द ऑर्गेनाइजेशनल हिस्ट्री, थ्योरेटिकली पहले क्या विचारधारा थी, अभी क्या विचारधारा है, अभी बस इतनी सी बात है। अब साइंटिफिक मैनेजमेंट पढ़ने के लिए चार चीजें हैं जिनका ध्यान रखना है। पहला है इवेंट्स दैट प्रोवाइडेड, इवेंट्स दैट प्रोवाइडेड फॉर द नीड ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, इवेंट्स दैट प्रोवाइडेड फॉर द नीड ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। कहने का मतलब जरूरत क्या थी साइंटिफिक मैनेजमेंट की, ऐसे कौन से इवेंट्स हुए जिससे लगा कि भाई इसमें सुधार करने की जरूरत है। दूसरा प्रीलुक और बेस ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, यहां पे कुछ ऐसे थ्योरिस्ट हैं जिन्होंने कुछ कुछ कॉन्ट्रीब्यूशंस करनी शुरू की, जैसे गैंट है तो उन्होंने चार्ट बनाना शुरू किया कि भाई अगर चार्ट के अंदर आप लिख दो इस बंदे की ये ड्यूटी है इतने टाइम से इतने टाइम तक ये करना है, जैसे आपका स्कूल में टाइम टेबल होता था, तो उस टाइम टेबल से क्या है स्टूडेंट्स भी ऑर्गेनाइज रहते हैं, टीचर्स भी ऑर्गेनाइज रहते हैं। सो दैट इज वन ऑफ द वेरी बेसिक एग्जाम्पल्स ऑफ अ गैंट चार्ट। ऐसा ही एक चार्ट अगर हर इंडस्ट्री में लग गया हो तो हर लेबर वाला बंदा आएगा उसको सुबह पता है कि मैंने इतने से इतने बजे तक ये काम करना है, तो हिज वर्क इज ऑर्गेनाइज्ड। सो दिस इज द बेस फॉर साइंटिफिक मैनेजमेंट। इस तरह की दो तीन चीजें और हैं। तीसरा है साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट इटसेल्फ जो फ्रेडरिक विंस्लो टेलर ने शुरू की, और चौथा है फ्रेडरिक विंस्लो टेलर। ये चार चीजें हम इसके अंदर पढ़ेंगे, फोर एस्पेक्ट्स। ओके, नाउ स्टार्टिंग विद द फर्स्ट एस्पेक्ट, व्हाट आर द इवेंट्स दैट प्रोवाइडेड द नीड फॉर साइंटिफिक मैनेजमेंट, दिस इज द फर्स्ट एस्पेक्ट दैट आई एम स्टार्टिंग विद। सो इवेंट्स, ओके, अब इसकी शुरुआत होती है इन इवेंट्स की इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ साथ। अगर आप देखें तो सबसे पहली जो ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट्स हैं वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अंदर प्राइवेट लेवल पे होने शुरू हुए, और वहां पे सबसे जल्दी चेंज लाया जा सकता है क्योंकि छोटी ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हो आप, और वहां पे सबसे जल्दी आपको पता लग गया कि किसी चीज का फायदा या नुकसान हो रहा है या नहीं, जब आप कुछ इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं, एनी इंप्रूवमेंट स्ट्रैटेजी। ठीक है, सो लिखिए, ड्यूरिंग लेटर 16th, 17th एंड अर्ली 18th सेंचुरी, इन यूरोपियन कंट्रीज फर्स्ट टाइम there was an agricultural surplus. First time there was an agricultural surplus due to an agrarian revolution. Industrial revolution से पहले actual में जो revolution आती है that is agrarian revolution. क्यों? क्योंकि हम settled agriculture practice करना शुरू किया, implements improve किए, इरिगेशन सिस्टम्स इम्प्रूव किए, उसके बेसिस पे जो आम जनता थी, जो चाहे तो फ्रांस के अंदर किसी फ्यूडल लॉर्ड के मैनर के अंदर काम कर रही थी या फिर अमेरिका के अंदर खुद की खेतीबाड़ी करके कुछ बेचने के चक्कर में थे, सो उस जनता के पास अपनी सबसिस्टेंस नीड से बढ़कर कुछ अवेलेबिलिटी होनी शुरू हुई। अब अगर आपके पास अपनी जरूरत से ज्यादा कुछ है तो फिर आप क्या करोगे, उसको सेल करोगे कहीं ना कहीं जाके, यू विल ट्रेड इट। सो लिखिए, दिस सरप्लस एज अ कॉन्सिक्वेंस वॉज ट्रेडेड इंटरनेशनली, ट्रेडेड इंटरनेशनली
तो एक कंट्री दूसरी से इंटरनेशनल का मतलब क्या है, इंटरनेशन. सो बिटवीन टू नेशंस नाउ यू स्टार्ट एक्सचेंजिंग द सरप्लस. अब जैसे जैसे एक तो होता है ट्रेड फेस टू फेस, जिसमें मैं आपको कुछ बेच रहा हूँ, आप मुझसे कुछ खरीद रहे हो, तो बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन की जरूरत नहीं. लेकिन अगर मुझे ये ट्रेड इंटरनेशनली करना है, बैक इन द डे जब इंटरनेट नहीं है, बैक इन द डे जब बहुत बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस नहीं है, बैक इन द डे जब बहुत बड़े ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर्स नहीं है, फोन नहीं है, कुछ नहीं है, चिट्ठी पत्र से काम चल रहा है, वो भी कुछ कुछ डिस्टेंस तक जा पाती है, तो कैसे करेंगे? तो इसलिए ऑर्गेनाइजेशन करनी पड़ेगी. डेवलपमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यहां से स्टार्ट होता है. तो देखिए, दीज ट्रेडर्स व्हेन मूव्ड बियॉन्ड देयर डोमेस्टिक मार्केट्स, दीज ट्रेडर्स व्हेन मूव्ड बियॉन्ड देयर डोमेस्टिक मार्केट्स needed a better organization, needed a better organization or organization system through which needed a better organization system through which the businesses could be managed, the businesses could be managed even without direct contact. Even without direct contact. तो ये core concern बन गया. Now, इसी time के अंदर एक और चीज हो रही है, 16, 17 और 18 सेंचुरी के अंदर populations बढ़ रही हैं, health, hygiene, medicine, good diet, ये सब चीजें improve कर रही हैं. इसके basis पे demand भी बढ़ेगा और काम करने वाली जनता आ जाएगी ज्यादा population बढ़ने से, तो surplus भी generate होता रहेगा. तो एक ग्रोथ पीरियड विटनेस करेंगे इकोनॉमिक लेवल पे, जिससे सोशल डेवलपमेंट भी आएगी, जिससे लोगों को फ्री टाइम मिलेगा, जिससे अल्टीमेटली वो कुछ सोचने के लिए फ्री होंगे. जब तक लोग सोचने के लिए फ्री नहीं हैं, आप सारा दिन अपने खाने कमाने में ही व्यस्त हैं, सोचने का कोई टाइम नहीं, तो नए आइडियाज कहाँ से आएंगे? आप इस चीज के बारे में चिंता तो तब करोगे कि मुझे इस चीज को डिफरेंट करना चाहिए, या ये रीति रिवाज ठीक नहीं है, या ये पर्टिकुलर सोशल रिफॉर्म करने की जरूरत है, या एजुकेशन देने की जरूरत है. तभी करेंगे ना जब आपके पास सफिशिएंट पैसा, सफिशिएंट टाइम, सफिशिएंट लोग हैं. तो इन चीजों के बारे में चिंता होनी शुरू हुई. दैट्स समथिंग दैट वी सी इन हिस्ट्री एज रेनेसा, एज एनलाइटनमेंट. तो ये रेनेसा, एनलाइटनमेंट, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, ये सारी चीजें इसके बाद शुरू होती. ठीक, चलिए. This time also is marked by, this time is also marked by increased population, good health, diet, medicine and hygiene. More demand for goods, more demand for goods and more availability of employable individuals बनाने वाले भी ज्यादा हो रहे हैं और खाने वाले भी ज्यादा हो रहे हैं. ठीक है, देन एज अ कॉन्सिक्वेंस टेक्नोलॉजी इवॉल्व्ड एंड स्टार्टेड रिप्लेसिंग द ह्यूमन हैंड. Started replacing the human hand. Ideas and innovation started. Ideas and innovations started the journey towards Renaissance. Started the journey towards Renaissance.
एंड इनलाइटनमेंट, रेनेसा एंड इनलाइटनमेंट, ड्यू टू विच, अब रेनेसा और इनलाइटनमेंट से क्या हुआ, ड्यू टू विच aspects of state such as aspect of state such as monarchy aspects of state such as monarchy started getting replaced by democracy and subjects started becoming citizens, subjects started becoming citizens under the notion of popular sovereignty. तो एक monarchy के against sovereignty के towards movement भी अभी शुरू हुआ रेनेसा एनलाइटनमेंट के अंदर. ए चेंज इन एप्टीट्यूड टुवर्ड्स द स्टेट टुक प्लेस. ए चेंज इन एप्टीट्यूड टुवर्ड्स द स्टेट टुक प्लेस. और वो चेंज क्या है, whereby 1 2 3 करके लिखो. फर्स्ट वन, स्टेट वॉज नो लॉन्गर ए गोल इन इटसेल्फ. किसी को अपने आप को स्टेट बनाने का कोई बहुत ज्यादा शौक है ऐसा नहीं था. रैदर ओनली ए मीन्स टू सर्व पीपल. तो पहले स्टेट को ऐसे देखा जाता था जैसे इट्स गॉड. इवन देयर इज अ सेइंग दैट स्टेट इज अ मार्च ऑफ गॉड ऑन अर्थ. इस तरह से जो विजुअलाइजेशन ऑफ स्टेट है वो खत्म हो गई. उसकी जगह पे उसको जस्ट एज अ मीन्स, एज एन इंस्ट्रूमेंट टू सर्व पीपल, ये देखना शुरू किया गया. देन डेमोक्रेसी and not the king is supreme. पहले सारी सुप्रीमेसी किंग के अंदर थी. किंग को भी गॉड का अवतार तक मानते थे, लेकिन चेंज हुआ. नाउ वी थॉट दैट डेमोक्रेसी इज सुप्रीम. दिस थॉट केम अबाउट इन रेनेसा. थर्ड थिंग, स्टेट हैज द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सर्व पीपल. And it is not now the state, but it is the people who are stronger. They have the power. So, okay. State has the responsibility, while people have the power. पहले उल्टा था. अगर आप feudalism के बारे में देखें, तो people had responsibility while state had the power. अब ऐसा नहीं था. अब चेंज हो रहा है सिनेरियो. दिस इज अ चेंज सिनेरियो व्हिच हैज कम अबाउट ड्यूरिंग द रेनेसा पीरियड. सो एसेंशियली अब अगर इस तरह के ड्यूटी स्ट्रक्चर्स किसी चीज के ऊपर बंधने शुरू हो जाएंगे, एक तो राजा है जिसको किसी को जवाब नहीं देना, जिसको कोई काम नहीं करना, जिसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ड्यूटी नहीं है, और दूसरी अब प्रजा थी बैक इन द डे जिसको सारे काम करने हैं, राजा को भी पालना है, उसको लैंड रेवेन्यू देनी है. इस चक्कर में राजा शांति में है और प्रजा सारा काम कर रही है. अब ये सारी थिंकिंग चेंज हो गई. अब राजा जो है उसको काम करना है और प्रजा को शांति से अपना जो जितना कर सकता है उतना करे, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी राजा की. सो थिंग्स स्टार्ट चेंजिंग फॉर दी गुड. स्टेट थिंग्स स्टार्ट चेंजिंग फॉर दी डेमोक्रेटिक एस्पेक्ट. अब इस चेंज की वजह से हमारे जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स हैं वो भी चेंज होने शुरू होंगे. सो आगे लिखिए,
ड्यू टू दिस चेंज स्टेट वॉज टू डू एन एक्टिविटी डिसाइडेड बाय द पीपल. State was to do an activity decided by people. It now had responsibility to deliver. It now had responsibility to deliver upon education. जैसे हम देखते हैं आज हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, एग्रीकल्चर तो सरकार को जो बीज है, इरिगेशन है, फर्टिलाइजर है, ये सब चीजें प्रोवाइड करने पड़ेंगी. हेल्थ सर्विसेज, सो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, प्राइमरी केयर सेंटर्स एक्सेट्रा. सो काम बढ़ गए एक तरह से स्टेट के. दैट इज बेसिकली लिखे विच रिफ्लेक्ट्स enlargement of government organization. Enlargement of government organization. यही enlargement हमें ancient India से modern India में भी नजर आते हैं. पहले राजा लोग थे, उनकी अगर आप कौटिल्य अर्थशास्त्र या मौर्य एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जब पढ़ेंगे हिस्ट्री के अंदर भी, तो वहां पे ये बात कही जाती है कि वहां पे होते कौन थे. एक राजा है, एक उसके वजीर हैं, और कुछ आमत्या हैं जो मिनिस्टर्स हैं, उनकी राय से वो थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं, और कोई एक आर्मी जनरल है. ग्राउंड लेवल पे रेवेन्यू कलेक्शन ऑफिसर्स हैं, बस इतना सा काम. आज अगर आप एडमिनिस्ट्रेशन पे नजर मारो तो हर जगह ही एडमिनिस्ट्रेशन इन्वॉल्व है. राइट फ्रॉम इशूइंग ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट टू यू गोइंग टू सम स्कूल टू यू नीडिंग सम काइंड ऑफ हेल्थ टू मे बी यू नीड सम काइंड ऑफ एम्प्लॉयमेंट टू मे बी you need some kind of security, police, law and order, finance, banking, insurance, anything, name it. In every area of life there is government. chahe aaj private sector bhi in areas mein kaam kar raha hai, lekin phir bhi state supremacy ko hum challenge nahi kar sakte. aaj bhi wo wahan pe har area mein kuch na kuch kahin na kahin maujood hai, at least to provide a benchmark ki wo area chalana kaise chahe. jaise ab banking sector hai, बड़े अच्छे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं इंडिया में, बड़े अच्छे से काम भी कर रहे हैं, लेकिन एसबीआई की मौजूदगी जरूरी है क्योंकि वो एक बेंचमार्क प्रोवाइड कर देता है कि भाई लोन अगर गवर्नमेंट का बैंक इतने देर में दे रहा है इंटरेस्ट रेट पे, तो प्राइवेट बैंक को भी उसके कॉम्पिटिशन में देना पड़ेगा. ठीक है, अगर सेविंग रेट वो इतना दे रहे हैं तो बाकी को भी कॉम्पीट करना पड़ेगा. सेम गोज फॉर इंश्योरेंस, वहां पे LIC है. सेम गोज फॉर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाइंग, सो वहां पे हर स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स हैं, तो चाहे प्राइवेटाइजेशन हो रहा है फिर भी कंपटीशन देना पड़ेगा. तो एक तरह से एक मार्केट बेंचमार्क इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी ऑफ सर्विस, इन टर्म्स ऑफ व्हाटएवर प्राइसिंग इज बीइंग प्रोवाइडेड, एक्सेसिबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी, ये सब बेंचमार्क स्टेट तय करते चला जाएगा. पर इसी इनलार्जमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के चलते एक मुसीबत भी आएगी, दैट इज problem of management. So, okay, due to which there will be problem of management. क्योंकि पहले आपको एक छोटी ऑर्गेनाइजेशन चलाने की आदत पड़ रखी है, अब जैसे जैसे वो कॉम्प्लेक्स होती जाएगी, बड़ी होती जाएगी, अल्टीमेटली प्रॉब्लम्स ऑफ मैनेजमेंट आएंगी. अब ये जो प्रॉब्लम्स ऑफ मैनेजमेंट आई, ये एक बड़ा कारण बना मैनेजमेंट थ्योरिस्ट्स इंपॉर्टेंट होने के लिए, कि वो लोग जो मैनेजमेंट को कैसे सुधारा जाए, अब इन लोगों की इंपॉर्टेंस पड़नी शुरू हुई गवर्नमेंट के लेवल पे भी, प्राइवेट सेक्टर के लेवल पे भी. एक तरफ तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चलने से, तो अब आप देखो ध्यान से, सो एक तरफ तो हमारी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चलने से we are having a sort of a surplus. Agricultural revolution hai, better organization systems hai, industrial revolution hai. To inke chalne se hamare organization structures bade ho rahe hain, aur unko manage karne ke liye hame koi na koi chahiye. Unko kis tarah se better manage kiya jaye, uske liye theories chahiye. Similarly hamare
स्टेट का भी दारोमदार बढ़ रहा है, वहां पे भी उसका टास्क कॉम्प्लिकेट होते चला जा रहा है। सो ये दोनों कारण हैं जो इस पर्टिकुलर टाइम स्केप के अंदर, 16th, 17th और 18th सेंचुरी के अंदर मैनेजमेंट थ्योरिस्ट की इंपॉर्टेंस बढ़ा रहे हैं। सो लिखिए, ओवरऑल विद कमिंग अप ऑफ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, ओवरऑल विद कमिंग अप ऑफ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एंड इनलार्जमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इनलार्जमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, द इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट थ्योरिस्ट्स, द इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट थ्योरिस्ट्स एंड देयर थ्योरीज इंक्रीज्ड, इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट थ्योरिस्ट्स एंड देयर थ्योरीज इंक्रीज्ड टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ, टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी, लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी, लेबर प्रॉब्लम्स, मोटिवेशन ऑफ वर्कर्स, इनएफिशिएंसी एक्सेट्रा। तो इन सब ट्रबल से डील करने के लिए मैनेजमेंट थ्योरिस्ट को बुलाया गया। ये जरूरी हो गया कि भाई आप लोग आइए, कुछ सजेशंस दीजिए हाउ टू डील विद दिस थिंग। सो ऐसे में सजेशंस आनी शुरू हुई। सो लिखिए नेक्स्ट पैराग्राफ, नाउ दिस इज द सेकंड क्रोनोलॉजी। सो ड्यूरिंग 18th एंड 19th सेंचुरी, शुरुआती दौर में हमारे पास कुछ सजेशंस आनी शुरू होती हैं ड्यूरिंग 18th एंड 19th सेंचुरी। सो देखिए क्या क्या होता है। सो ड्यूरिंग 18th एंड 19th सेंचुरी देर वॉज ए सेपरेट ग्रुप ऑफ पीपल, देर वॉज ए सेपरेट ग्रुप ऑफ पीपल स्किल्ड इन द मैनेजमेंट एस्पेक्ट, सेपरेट ग्रुप ऑफ पीपल स्किल्ड इन मैनेजमेंट एस्पेक्ट विच रिप्लेस्ड इंजीनियर्स, विच रिप्लेस्ड इंजीनियर्स हु वर गिवन मैनेजेरियल फंक्शंस, हु वर गिवन मैनेजेरियल फंक्शंस। पहले क्या होता था, किसी इंडस्ट्री के अंदर जो इंजीनियर है उसी को मैनेजमेंट का टास्क भी देते थे। तो अब इंजीनियर तो स्पेशलिस्ट है, उसका काम है कि किसी चीज को बनाना कैसे है, वो उसके ऊपर फोकस्ड है। लेकिन क्या वो मैनेजमेंट के लिए सही बंदा है? नहीं, क्योंकि वो मोटिवेशन, मोरल, लीडरशिप, डिसीजन मेकिंग, इनएफिशिएंसीज, इन चीजों के साथ डील करने के लिए नहीं बना। वो बना है प्रोडक्शन से डील करने के लिए। ये मटेरियल है, ये मेथड है, ये मशीनरी है, इसके थ्रू ये बनाना है। इंजीनियर का काम यहां तक है। तो इस वजह से इंजीनियर्स की जगह पे अब प्रॉपर मैनेजर्स आने शुरू हो गए। ठीक है, सो आगे और क्या चेंज आया। मोर ओवर सर्टन मैनेजमेंट थ्योरिस्ट्स सच एज एडम स्मिथ, हालांकि ही इज ऑल्सो कॉल्ड द फादर ऑफ इकोनॉमिक्स बट ही इज ऑल्सो अ मैनेजमेंट थ्योरिस्ट। सो एडम स्मिथ, चार्ल्स बैबेज, मेटकैल्फ एंड बोल्टन स्टार्टेड मेकिंग देयर कॉन्ट्रीब्यूशंस टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ मैनेजमेंट। ये जो ऊपर आपने प्रॉब्लम्स ऑफ मैनेजमेंट देखी, टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ मैनेजमेंट।
कुछ एग्जाम्पल्स हैं किसने क्या किया। अब ये एग्जाम्पल्स हैं एक तरह से, जो मैंने आपको बोला था, दे आर लाइक अ प्रील्यूड और अ प्री लुक इनटू साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरीज। नाउ इवेंट्स दैट प्रोवाइडेड द नीड फॉर साइंटिफिक मैनेजमेंट वो खत्म होते हैं। नाउ वी आर एट द प्री लुक और बेस ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। सो दैट इज द 18th एंड 19th सेंचुरी वाला एरिया जहाँ से आपने शुरुआत की है। ठीक है, यहाँ पे जो एडम स्मिथ, चार्ल्स बैबेज और ये सब लोग हैं, दे आर प्रोवाइडिंग यू दी प्री लुक और प्रोवाइडिंग अ बेस ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। ओके, सो लेट्स सी किसी ने क्या कॉन्ट्रीब्यूट किया। सो फॉर एग्जाम्पल, एडम स्मिथ, ब्रैकेट में लिख लीजिए, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स, गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ स्पेशलाइजेशन, गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ स्पेशलाइजेशन और डिविजन ऑफ लेबर। जैसे आज हम अगर किसी कार मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में जाते हैं तो वहां पे पेंटर्स अलग हैं, तो दे स्पेशलाइज इन पेंटिंग। मैकेनिकल इंजीनियर्स अलग हैं, विच स्पेशलाइज इन ऑल द मैकेनिकल कॉम्पोनेंट्स ऑफ द कार। इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स अलग हैं, जो उसके चिप्स के साथ डील करेंगे। ठीक है, फिर जो नॉर्मल लेबर है, जो उसकी असेंबली लाइन पे शायद काम कर रही हो, वो अलग होगी, सेमी स्किल्ड वर्कर्स। सो ये सारे स्पेशलाइजेशन का मतलब ये होता है कि हर बंदा जो अपने काम करने में, कुछ एक पर्टिकुलर एरिया ऑफ काम को करने में सक्षम है, उससे वही काम लिया जाए, उसको इधर उधर ना दौड़ाया जाए, जनरलाइजेशन खत्म की जाए। तो ये इसका इंटेंट था। इससे एफिशिएंसी में सुधार होगा, हर बंदा अपने काम को करने में और ज्यादा स्किल डेवलप करेगा। सो लिखिए थोड़ा सा एक लाइन इसके बारे में। सो दैट इज डिवाइडिंग वर्क अमंगस्ट पीपल, डिवाइडिंग वर्क अमंगस्ट पीपल एज पर देयर स्किल लेवल्स, डिवाइडिंग वर्क अमंगस्ट पीपल एज पर देयर स्किल लेवल। ठीक है, तो जिसके पास जो स्किल है उसके हिसाब से उसको काम दिया जाए। दिस इज एडम स्मिथ। देन देयर इज ही सेज कि अगर इस ये ऐसा करोगे तो इसका फायदा क्या है। लिखिए तीन एडवांटेजेस हैं, थ्री एडवांटेजेस। तो आज भी जो स्किल इंडिया मिशन है उसके अंदर भी कभी आपने आंसर लिखना पड़ जाए जीएस के अंदर, तो एडम स्मिथ का रेफरेंस दे सकते हैं कि इट इज अ बेसिकली जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है या स्किल इंडिया मिशन है, तो वो भी यही फोकस करता है स्पेशलाइजेशन, स्किल डेवलपमेंट। ओके, तो उसके क्या एडवांटेज होते हैं। फर्स्ट, इनहैंसेस द स्किल ऑफ द इंडिविजुअल, इनहैंसेस द स्किल ऑफ इंडिविजुअल। सेकेंड, इनहैंसेस द क्वालिटी, इनहैंसेस द क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट। किसी ब्रांडिंग के ऊपर स्विस मिलिट्री लिखा होता है या स्विस वॉचेस लिखा होता है, तो हम मानते हैं कि वाकई में इसकी क्वालिटी होगी। जापानीज प्रोडक्ट्स अपने आप में क्वालिटी के लिए माने जाते हैं, सोनी, मित्सुबिशी, फुजित्सु, होंडा। व्हाई? बिकॉज दैट्स हाउ दे हैव बीन वर्किंग देयर इंडस्ट्रीज। थर्ड, इट हेल्प्स टू ब्रिंग अबाउट रिडक्शन इन कॉस्ट, सो रिड्यूसेस कॉस्ट एंड इंक्रीजेस प्रोडक्शन। किसी बंदे को कोई काम करना आता है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो गलतियां कम करेगा, आपका नुकसान कम करेगा, और जितनी कम गलतियां करेगा, कम नुकसान करेगा, उतना ज्यादा प्रोडक्शन भी कर लेगा। फ्रॉम अ सिंपल पेंटर टू एन इंजीनियर, सेम थिंग्स अप्लाई। सो ये तीन इसके बेनिफिट्स एडम स्मिथ ने बताए। दिस इज वन एग्जाम्पल। सिमिलर एग्जाम्पल चार्ल्स बैबेज, चार्ल्स बैबेज। सो एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क या एक इंडस्ट्री के टास्क को कैसे बेटर किया जाए, उसके लिए इन्होंने एक टूल दिया, टाइम एज ए मेजरमेंट, टाइम एज ए मेजरमेंट टूल। वेरी सिंपल। सो इन्होंने ये कहा कि भाई अगर आप हर चीज का टाइम निकाल लो,
ये काम करने में लेट्स से एक टोटल वर्क है तो उसके अंदर बहुत सारे टास्क हैं, T1, T2, T3, T4, लेट्स से अलग अलग टास्क हैं और वो करने के बाद ही कोई वर्क कंप्लीट होता है। तो हर टास्क का अगर मैं टाइम निकाल लूं कि ये करने में एवरेज टाइम इतना लगना चाहिए, तो मैं अपनी जो लेबर है उसको उस तरह से गाइड कर सकता हूँ, मैनेज कर सकता हूँ, रादर देन कि मेरी लेबर जो है वो अननेसेसरी टाइम वेस्ट करे किसी किसी एक चीज के पीछे, तो ये किया जा सकता है। सो टाइम एज अ मैनेजमेंट टूल और अ मेजरमेंट टूल वाज अडॉप्टेड, ठीक है? तो उस हिसाब से आप सारी प्लानिंग कर सकते हो आगे ऑर्गेनाइजेशन। देन नेक्स्ट एग्जांपल, बोल्टन। सो ही प्रोवाइडेड चार्ट एज ए मैनेजमेंट टूल, चार्ट एज ए मैनेजमेंट टूल। इसमें क्या किया गया, जैसे आपका टाइम टेबल की मैं एग्जांपल दे रहा था कि लेट्स से आपने इतने से इतने ये वाला पीरियड लगाया स्कूल में, फिर उतने से उतने ये वाला पीरियड लगाया, ये वाला टीचर आएगा, सो एवरीथिंग इज सेट। सो हियर ऑल्सो दीज चार्ट्स हेल्प इन ऑर्गेनाइजेशनल मैनेजमेंट। ओके, सो लिख लीजिए ब्रैकेट में फॉर एग्जाम्पल स्कूल टाइम टेबल, तो वैसा ही एक चार्ट है जो इंडस्ट्रियल टाइम टेबल भी बन सकता है। किसी एयरफोर्स स्टेशन में जाओगे तो वहां पे भी ऐसे एक चार्ट लगा होगा, आज ये वाले स्क्वाड्रन लीडर यहाँ से यहाँ तक ये वाले जहाज में फ्लाइट करके आएंगे। सो एवरीथिंग इज गिवन लाइक दैट, सो दैट्स अ चार्ट। अब ये जो छोटे छोटे इंडेवर्स इन लोगों ने किए, एडम स्मिथ, चार्ल्स बैबेज, बोल्टन, ये सिर्फ प्राइमरी एफर्ट्स हैं और इनसे कोई बहुत बड़ा थ्योरेटिकल चेंज नहीं आया, क्योंकि आप इन्फ्लुएंस तब करना शुरू करते हो जब आप एक यू नो लेजेंडरी सॉर्ट ऑफ काम करते हो, तभी लोगों को पता चलता है कि हाँ भाई वाकई कुछ बना है। उनसे कार्ल मार्क्स हैं, उन्होंने फ्रेडरिक एंजल्स के साथ मिलके एक सोशलिस्ट मैनिफेस्टो लिखा। ये सोशलिस्ट मैनिफेस्टो अल्टीमेटली एक लेजेंडरी काम था क्योंकि एक आइडियोलॉजी के तौर पे बाहर आया और पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस किया। इसी तरह से एक आइडियोलॉजिकल लेवल पे बड़ा एंडेवर चाहिए, जब तक वो एक आइडियोलॉजिकल लेवल पे बड़ा एक एंडेवर नहीं बन जाता, लोग उससे इन्फ्लुएंस नहीं होते। इस एंडेवर को करने वाले थे फ्रेडरिक विंसलो टेलर। उन्होंने क्या किया, जितनी भी ऐसी बिखरी हुई छोटी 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 टेक्निक्स थी उन सबको समेटा और एक साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट क्रिएट की। नाउ दिस इज द थर्ड फेज और द थर्ड एस्पेक्ट दैट वी आर टू स्टडी, दैट इज द साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट। सो गिव अ हेडिंग, साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट। तो लिखिए, ऑल द अर्ली एफर्ट्स ड्यूरिंग द 18th एंड 19th सेंचुरी were unable to influence public and private organizations to a large extent. Public and private organizations to a large extent. This is where Frederick Winslow Taylor or F.W. Taylor comes into picture. Who collects all the earlier efforts? Who collects all the earlier efforts and in late 19th and early 20th century, late 19th and early 20th century developed the scientific management movement, developed the scientific management movement which could influence not just the private sector but also the state. ऐसे लिखो,
not just the private sector, but also the state और पब्लिक सेक्टर, जो इन्होंने थ्योरीज दी, इन सबको इकट्ठा करके पूरा एक मूवमेंट बनाया, वो सबको इन्फ्लुएंस किया. दिस इज वाई ही इज ऑल्सो कॉल्ड एज फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट. टेलर एम्फेसाइज्ड दैट, मैनेजमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन शुड नॉट बी बेस्ड ऑन इंट्यूशन. मैनेजमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन शुड नॉट बी बेस्ड ऑन इंट्यूशन. मतलब आपको क्या लग रहा है, आपके गुर्दे से क्या आवाज आ रही है, उसके ऊपर नहीं होना चाहिए. रैदर इट शुड बी बेस्ड अपॉन साइंस ऑफ मैनेजमेंट, बेस्ड अपॉन साइंस ऑफ मैनेजमेंट. वो कहते हैं कि आप कोर फीलिंग क्या आ रही है उसके बेसिस पे कुछ कर रहे हो, रिस्क ले रहे हो, ऐसा कुछ नहीं करना है. यू हैव टू डू इट ऑन द बेसिस ऑफ साइंस ऑफ मैनेजमेंट. और क्या कहा, इट शुड नॉट बी बेस्ड अपॉन रूल ऑफ थंब. इट शुड नॉट बी बेस्ड अपॉन रूल ऑफ थंब और रूडिमेंट्री एक्सपीरियंस. रूल ऑफ थंब और रूडिमेंट्री एक्सपीरियंस कि पहले हमने ऐसा किया था तो इस बार भी ऐसा करेंगे तो ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं. रूल ऑफ थंब और रूडिमेंट्री एक्सपीरियंस, रादर इट शुड बी बेस्ड अपॉन द प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट. The principles of scientific management that can be employed for a given organization. अब टेलर का जो ये साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट चला, इसने बहुत सारी इंडस्ट्रीज को इन्फ्लुएंस किया. कौन कौन सी हैं, लेट्स राइट सम एग्जांपल बिफोर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं. सो लिटिल बिट ऑफ स्टोरी ऑफ टेलर. सो देखिए, टेलर एंड हिज साइंटिफिक मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स, टेलर एंड हिज साइंटिफिक मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स इन्फ्लुएंस्ड First market leader in automobiles in USA, that is Daimler, D-A-I-M-L-E-R, Daimler Motor Corporation, Daimler Chrysler, ये ग्रुप हुआ करता था. क्राइसलर अलग था, बाद में इनको खरीद लिया गया. ठीक है, सो डेमलर मोटर कॉर्पोरेशन. सो इन्होंने क्या किया, इसकी एग्जांपल है लिखी. इट यूज्ड टू फॉलो ए स्मॉल बैच प्रोडक्शन सिस्टम वेयर Small groups of people used to make the whole car. Let's say 10 लोग मिलके एक गाड़ी बना रहे हैं, फिर अलग 10 लोग हैं वो अलग गाड़ी बना रहे हैं. इस तरह से स्मॉल ग्रुप्स ऑफ पीपल यूज टू मेक द होल कार एंड विद इन ईच ग्रुप Each individual was skilled
इन डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ द कार. ईच इंडिविजुअल वॉज स्किल्ड इन डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ कार मैन्युफैक्चरिंग. ऐसे लिखिए, कोई पेंटर है, कोई इंजीनियर है, कोई बॉडी के ऊपर काम करेगा, कुछ करेगा, लाइक दिस. सो ये पहला साइंटिफिक मैनेजमेंट का एक्सपेरिमेंटल इन्फ्लुएंस था. दूसरा सबसे बड़ा आया, देखिए, सेकेंड मार्केट लीडर फोर्ड हेनरी फोर्ड. सो स्टार्टेड विद द असेंबली लाइन प्रोडक्शन. असेंबली लाइन प्रोडक्शन, फोर्ड वॉज द फर्स्ट कंपनी इन द वर्ल्ड टू स्टार्ट असेंबली लाइन प्रोडक्शन आफ्टर द फ्रेडरिक विंसलो टेलर्स स्टडी. असेंबली लाइन प्रोडक्शन में क्या है कि एक गाड़ी यहां से चल के यहां तक जा रही है, हर पॉइंट पे उसके साथ एक बंदा खड़ा है जो उस गाड़ी के ऊपर थोड़ा काम करेगा, फिर नेक्स्ट पॉइंट पे एक बंदा खड़ा है जो उसके ऊपर थोड़ा काम करेगा. अलग अलग काम सबके बटे हुए हैं और सीरीज में है कि भाई तुम पहले चैसी पे आ जाओ, फिर ऊपर की बॉडी आ जाएगी, इंजन आ जाएगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और जब तक वो यहाँ तक पहुंचेगी बस उसकी फिनिशिंग टचेस हो जाएंगी. इस तरह से असेंबली लाइन प्रोडक्शन शुरू की गई. अब इसमें स्पीड ज्यादा है क्योंकि हर बंदे को बस एक ही काम करना है. जैसे जैसे असेंबली लाइन में चीजें आगे बढ़ रही हैं तो उसको अपना एक स्पेसिफिक टास्क करना है, गाड़ी आगे बढ़ जाएगी. सो दिस इंक्रीज द स्पेस ऑफ प्रोडक्शन एंड इट इज अगेन बेस्ड अपॉन अ वेरी सिंपल साइंटिफिक मैनेजमेंट प्रिंसिपल, दैट इज डिविजन ऑफ लेबर और स्पेशलाइजेशन. ठीक है, सो लिखे विच प्रोड्यूस्ड इट्स मॉडल टी, फोर्ड मॉडल टी, ये सबसे पहली असेंबली लाइन प्रोडक्शन की कार है. इट्स मॉडल टी इन लार्ज क्वांटिटीज एट हायर पेस, ज्यादा बना सकते थे गाड़ियां, एंड लोअर प्रोडक्शन कॉस्ट, मेकिंग इट एक्सेसिबल टू कॉमन पीपल. लोअर प्रोडक्शन कॉस्ट, मेकिंग इट एक्सेसिबल टू कॉमन पीपल. This achievement was based on a very simple principle. This achievement was based on a very simple principle of division of labor. Of division of labor or specialization. So, इसके basis पे Ford ये achievement कर पाया. फिर तीसरा जो मार्केट लीडर था जिन्होंने ये पिक किया, दैट इज इन जापानीज इंडस्ट्री, टोयोटा. सो दे वर द नेक्स्ट कंपनी टू टेक दिस थिंग. सो इट इंट्रोड्यूस्ड मल्टी स्किलिंग. अब एक बंदे के पास एक से ज्यादा स्किल है, दैट इज an individual is trained with multiple skills. An individual is trained with multiple skills in related activities. Aisa nahi hai ki bilkul hi alag alag areas mein. Related activities. Due to which. He could perform better within a group by understanding the work of co or fellow men. Perform better in a group by understanding the work of fellow men. Okay. क्योंकि यूनी स्किल का और या यूनी स्पेशलाइजेशन का काम क्या होता है, बंदा बोर हो जाता है सबसे बड़ी बात. तो कि अगर लेट्स से किसी का काम है कि भाई जब गाड़ी आगे आए तो आपने टायर लगाना है उठा के, आपका ये काम है, तो सारी जिंदगी अगर आप रोज जाके 8 घंटे फैक्ट्री में सिर्फ टायर लगा रहे हो, एक जगह से उठा के गाड़ी के ऊपर टायर लगाना, डोंट यू थिंक योर लाइफ सॉर्ट ऑफ बिकम्स मीनिंगलेस, है ना? तो आप उसमें बोर हो जाओगे अपने काम के अंदर. तो दैट्स द ट्रबल विद यूनी स्पेशलाइजेशन.
अगर आपको रिलेटेड टास्क और थोड़े से बता दिए जाएं कि भाई सस्पेंशन के ऊपर ये काम भी आप ही ने करना है या आगे जाके सस्पेंशन की चेकिंग भी आप ही ने करनी है, तो फिर यू विल फाइंड इट इंटरेस्टिंग एज द नंबर ऑफ टास्क या रिलेटेड टास्क यू अंडरस्टैंड बेटर एंड यू आर ट्राइंग टू पार्टिसिपेट इन वेरियस थिंग्स, नॉट जस्ट वन पर्टिकुलर सॉर्टेड काइंड ऑफ अ जॉब. सो इट इज यू विल बी ऑपरेटिंग मच मोर मेच्योरली इन योर थिंग्स. दैट्स द इम्पॉर्टेंट पार्ट हियर. ठीक है, सो लिखिए, बिकॉज यूनी स्पेशलाइजेशन वॉज क्रिएटिंग अ नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ बोर्डम एंड मोनोटनी. बोर्डम एंड मोनोटनी, तो इन सब चीजों के ऊपर बेस्ड इन्फ्लुएंस होने लगा जो टेलर ने अपनी साइंटिफिक मैनेजमेंट मूवमेंट के प्रिंसिपल इकट्ठे किए और लोगों को बताने शुरू किए, तो अलग अलग इंडस्ट्रीज ने इनको अडॉप्ट किया. नाउ आफ्टर ऑल दिस, जब ये सब जगह अडेप्ट होने शुरू हो गए, नाउ टेलर थॉट इट इज टाइम टू कंसोलिडेट द थिंग्स, इट इज टाइम टू ब्रिंग अबाउट सर्टन प्रिंसिपल्स विच कैन बी यूज एवरीवेयर. सो लिखिए, गिव अ हेडिंग, प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट. प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट. अब जैसे मैंने कहा कि कोई भी थ्योरी, कोई भी उपदेश, कोई भी रिलीजन भी अगर आप स्टैब्लिश करना चाहते हैं ना, तो आपको कुछ एक प्रिंसिपल्स तो डिजाइन करने पड़े. जैसे बुद्धिज्म है तो वहां पे अष्टांगिका मार्ग है ना, ऐसे ही हर रिलीजन के अंदर, हर चीज के अंदर जो प्रॉस्पर की है, जो बहुत लोगों को इन्फ्लुएंस कर पाई है, उसके अंदर कुछ सिमेंटिसाइजेशन के टास्क करने पड़ते हैं. सिमेंटिसाइजेशन का कहने का मतलब कुछ चीजें इकट्ठी करके एक जगह डालनी पड़ेगी एस्टैब्लिशमेंट बनाने के लिए. तो वही है थ्योरी के अंदर. तो थ्योरी के अंदर भी जब प्रिंसिपल्स कुछ बनाए जाएं, कुछ एक एक्सपेरिमेंट्स किए जाएं उस थ्योरी को लेके रियलिटी में, तभी वो थ्योरी ठीक से एस्टैब्लिश हो पाती. यही काम टेलर ने भी किया. सो व्हाट वर द प्रिंसिपल्स ही क्रिएटेड, लिखिए, प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट. सो टेलर लेड डाउन दैट द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट, मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट शुड बी, और ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, कोट्स में लिखना है, टू सिक्योर मैक्सिमम प्रॉस्पेरिटी, टू सिक्योर मैक्सिमम प्रॉस्पेरिटी फॉर द एम्प्लॉयर, मैक्सिमम प्रॉस्पेरिटी फॉर द एम्प्लॉयर कपल्ड विद द मैक्सिमम प्रॉस्पेरिटी ऑफ ईच एम्प्लॉयड. दोनों के हित के बारे में सोचना है, एम्प्लॉयर के भी और एम्प्लॉय के भी. आगे लिखे, इरैशनल स्कीम बेस्ड अपॉन फोर बेसिक प्रिंसिपल्स वॉज एम्प्लॉयड टू एनहैंस कोऑपरेशन. क्यों प्रिंसिपल दिए गए? टू एनहैंस कोऑपरेशन बिटवीन द एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय. जब तक इनमें अच्छे से कोऑपरेशन नहीं है, तब तक कि एक दूसरे की मैक्सिमम प्रॉस्पेरिटी भी कैसे सुनिश्चित करेंगे? तो इसके लिए चार बेसिक प्रिंसिपल्स दिए गए. अब वो चार प्रिंसिपल्स है क्या? पहला, ए ट्रू साइंस ऑफ वर्क. ये पहला प्रिंसिपल है. अब इसकी आगे एक्सप्लेनेशन भी है. बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन एंड मेजरमेंट, ए ट्रू साइंस ऑफ वर्क बेस्ड अपॉन ऑब्जर्वेशन एंड मेजरमेंट
with respect to the fair quantum of a day's work, इतना काम एक बंदे से एक दिन में लेना चाहिए, with respect to a fair quantum of a day's work by the worker must be developed. अगर आप पेपर के लिए इतना भी याद रख लेंगे that a true science of work must be developed, तो भी चलेगा, ठीक है? बाकी का काम आप ब्रैकेट में कर दीजिए, तो आप पेपर में इतना लिखेंगे that is more than sufficient. दूसरा, the method of scientific selection, proper training and placement of workers, method of scientific selection, proper training and placement of workers to the task to which he is best suited, must be adopted. इसमें से भी अगर सिर्फ आप इतना लिख देंगे साइंटिफिक सिलेक्शन प्रॉपर ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट तो भी चलेगा, ठीक है? थर्ड, ब्रिंगिंग टुगेदर साइंस ऑफ वर्क एंड साइंटिफिकली सिलेक्टेड वर्कर्स तो बेसिकली ऊपर दोनों का कॉम्बिनेशन है. फोर्थ वन, कॉन्स्टेंट एंड विलिंग खुद की मर्जी से कोऑपरेशन बिटवीन द एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉयज. ये चार प्रिंसिपल्स हैं कुल मिलाकर, ठीक है? इन चार प्रिंसिपल्स से आपकी एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय की कोऑपरेशन बढ़ेगी, आप मिलजुल के एक दूसरे की मैक्सिमम प्रॉस्पेरिटी सुनिश्चित करेंगे. ये प्रिंसिपल्स दिए गए. आगे लिखे, द फिलॉसफी ऑफ द प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट. इन प्रिंसिपल्स के पीछे क्या फिलॉसफी है, आइडिया क्या है? द फिलॉसफी ऑफ द प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट can be summarized as science, not rule of thumb. पहली तो ये philosophy है कि आप scientific level पे बात करेंगे, rule of thumb की बातें नहीं करेंगे. Rule of thumb का मतलब rudimentary experience से बात नहीं करेंगे. दूसरा, harmony not discord. तो आपस में हार्मनी होनी चाहिए एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के अंदर, डिस्कॉर्ड्स नहीं. थर्ड, कोऑपरेशन नॉट इंडिविजुअलिज्म. आप अकेले नहीं हैं, आपके अकेले का फायदा नुकसान आपके अकेले का भी नहीं है, पूरी ऑर्गेनाइजेशन का है. तो आपको इसलिए कोऑपरेशन से चलना है, सिर्फ अपने आप के बारे में नहीं सोचना है. Then, working for maximum output rather than restricted output. तो दोनों employer और employee को maximum output के लिए काम करना है, ना कि restricted से. पहले जब industrial revolution थी ना, तो hire and fire तरह की चीजें चलती थी, contractual employment हुआ करती थी. तो अगर किसी कंपनी का ऑर्डर कंप्लीट हो जाता तो लेबर को निकाल देते, फिर जब नया ऑर्डर मिलता लेबर नहीं रख लेती, ये चलता था हायर एंड फायर. इस डर से आम जनता जो लेबर क्लास होती थी वो धीरे धीरे काम करती, रिस्ट्रिक्टेड आउटपुट करती, ताकि उनको अपना डेली वेजर मिलता रहे. तो इससे बचने के लिए
मैक्सिमम आउटपुट के ऊपर कैसे वर्कर्स को लाया जाए, ये एक मेजर कंसर्न था. देन डेवलपिंग ऑल वर्कर्स टू द फुलेस्ट एक्सटेंट, टू द फुलेस्ट एक्सटेंट फॉर देयर ओन एंड कंपनीज हाइएस्ट प्रॉस्पेरिटी, फॉर देयर ओन एंड देयर कंपनीज हाइएस्ट प्रॉस्पेरिटी. ठीक, तो ये कुछ फिलॉसफी थी इन चार प्रिंसिपल्स के पीछे. अब इनकी एडेप्शन से टेलर के हिसाब से जो है इंडस्ट्री अगर चलेगी तो बहुत अच्छी चलेगी. अब इसी एडेप्शन को बहुत जगह पे लाया गया, जैसे हमने देखा जापान के अंदर, रशिया के अंदर, सब जगह ये एडेप्शन यूज हुई. तो कैसे उसकी यूजेज हुई, फिर क्या टेलर का क्रिटिसिज्म हुआ कि यार तुम क्यों, क्या लगता है कि ये चार प्रिंसिपल देने सब कुछ हो जाएगा, तो इसके बारे में हम कल चर्चा करेंगे. सो वी विल स्टडी हाउ फार आर दीज प्रिंसिपल्स सिग्निफिकेंट टुडे. देन कुछ अलग व्यूज भी हैं टेलर के कि एक मैनेजमेंट को सक्सेसफुली किसी ऑर्गेनाइजेशन को कैसे चलाना चाहिए, ये जो चार प्रिंसिपल्स हैं इनको कैसे इम्प्लीमेंट करना है. फिर एक इसका एक कॉन्सेप्ट है मेंटल रेवोल्यूशन, जो कि इसके प्रिंसिपल्स के अंदर ही एम्बेडेड है, जिसपे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस यूपीएससी के अंदर आते हैं. प्रिंसिपल में लिखा है कॉन्स्टेंट एंड विलिंग कोऑपरेशन बिटवीन एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय, दिस इज द मेंटल रेवोल्यूशन. क्योंकि बैक इन द डे एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय एक दूसरे को बहुत अच्छी नजर से नहीं देखते हैं. एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर देख रहा है एक तरह से यूज करने की नजर से, और एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर नजर आ रहा है कि यार ये हमेशा मेरे को एक्सप्लॉयट करता है. तो आपस में अगर इनकी कोऑपरेशन बेटर होगी तभी जाके इंडस्ट्रियल रोल या ऑर्गेनाइजेशनल रोल ठीक से कर पाएंगे. तो ये एक कंसर्न है मेंटल रेवोल्यूशन, जिसके साथ हम कल डील करेंगे. ठीक है, तो यहां तक आपका लेक्चर नंबर 1 कंप्लीट होता है. आपको कोई भी डाउट्स हैं तो प्लीज पूछिए.